discussing that CV writing, CV preparing. Just make it sure that nobody is having time to see your 10 pages CV for all your big qualification. Nobody is having the time. People will give time practically one glance only, just to pick up out of 20 CVs has come, 3 or 4 to pick up for interview. Sometimes casually we tell in the corporates, if too much CVs are coming, we put all the CVs into a table and then we switch on the fan. Whatever the CVs goes this side and that side on the floor, they are all out because they cannot fight the air. Last 4 or 5, whatever is still there on the table, call them. And if they are not worthy? No other way, because the managers who have to take the interview, they have thousands of jobs into their own. They cannot keep on asking all 100 CVs. So CV has to be very crisp and attractive so that at a first glance, only first page, people should call me. Or at least they get the interest to go through the balanced 10 pages. That is why everything attractive has to be on the first page. 10 pages is CV hoy. 10 pages a key list. Fortunately or unfortunately, I have taken interviews for more than 500 people in different times. I have seen people who is having 8 years of professional service, having 10 companies already worked in between. So every 5-6 months he is changing. That means he is not in a position to fit to any organization because of his thought process or whatever. Maybe the qualification is very good. Some examples also will come here. David Alonso likhe uska CV likho. This format will come automatically. You need not to write anything, just uska naam likho. This is the format I personally like very much. Kyunki isme agar dekho, your name is there properly. Number one. Career objective, that is the first block. Technical skills means whatever you are studying and all this. 1, 2, 3 lines you can give. Your personal skills, whatever area you are good, that is kind of a non-technical subjects. Agya, education de diya. References, suppose references means if your head of the department or whoever senior persons can give some recommendation for you, so you can put their names. Seminars attended, this is a very important thing. Abhi aapke liye kya hai, young ho to aap log bas jyada qualifications nahi rahe. आप लोग छूट फूट करना, यहाँ पे वहां पे कोई सेमिनार हो रहा है, ये हो रहा है, अटेंड करो, फिर वहां पे लिख सकते हो कि मैंने यहाँ पे सपोज कुछ गार्डनिंग के ऊपर एक हो रहा था या वाटर सेविंग्स के ऊपर हो रहा था, पोल्यूशन के ऊपर हो रहा था, मैं वहां पे गया, ये सेमिनार को अटेंड किया, कुछ तो तुमने सुना होगा, कुछ तो सीखा होगा, यहाँ पे लिखो. चांसेस इज दैट पीपल विल स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चन फ्रॉम देयर. अच्छा तुमने वो वाटर सेविंग अटेंड किया था, क्या हुआ था? इंटरव्यू बोर्ड द फर्स्ट इनिशियल क्वेश्चन विल स्टार्ट फ्रॉम दैट एरिया. जो तुम्हारा एक्चुअल एकेडमिक टेंशन जो था, तुम गया अंदर टेंशन में हो, क्या क्वेश्चन करेगा क्या नहीं करेगा, उस फर्स्ट 5 मिनट्स नॉर्मली वो सब जगह से क्वेश्चन आएगा. प्लस दिस विल गिव समथिंग डिफरेंट फ्लेयर, दिस फेलो इज डिफरेंट, ही इज नॉट गोइंग ओनली एवरी डे टू कॉलेज एंड क्लास एंड कम बैक, ही और शी इज डूइंग सम एडिशनल क्लासेस एंड ट्राइंग टू नो डिफरेंट थिंग्स फ्रॉम द वर्ल्ड. दुनिया में इतना चीज हो रहा है ना, सिर्फ पढ़ाई का जो एक है तो एग्जाम में करना है पास, उसके लिए ही पढ़ रहा है, ऐसा नहीं है. वो अपनी इंटरेस्ट से यहाँ पे जा रहा है, वहाँ पे जा रहा है, कोई म्यूजिक कॉन्फ्रेंस में जा रहा है, कोई स्पोर्ट्स एकेडमी में जा रहा है, कुछ भी, कोई एनजीओ एक्टिविटी कर रहा है, उस ब्लॉग पे लिखो. दैट इज द ग्रेट चांस द एम्प्लॉयर्स विल स्टार्ट फर्स्ट क्वेश्चनिंग फ्रॉम दैट एरिया, बिकॉज अदर एरियाज मोर ऑर लेस इज ऑल सेम, ऑल द कैंडिडेट्स वहां पे तुमने कर सकते. अगर आज की तारीख में आपके पास ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो कुछ अटेंड नहीं किया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे करो ना. आगे का 2-3 महीने में हर संडे कलकत्ता में कुछ ना कुछ तो फ्री सेमिनार हो ही रहा है, जाओ ना 1-2-3 करके जहां पे तुम्हारा कुछ इंटरेस्ट लगे और उसमें लिखते रहो सेमिनार्स अटेंडेड, सो दैट विल गिव अ वेरी गुड मार्क्स फॉर यू. ये जॉन डेविड अलोंसो का जो फॉर्मेट है, जस्ट तुम्हारा फोन नंबर ऑन द टॉप, तुम्हारा ईमेल आईडी, तुम्हारा नाम. And this is the normal thing in the first page. Balance, second, third page, you give whatever details you want. No restriction. Because if the first page pe attraction create ho gaya, wohi to people second, third mein jayega na. Aur bhi problem nahi hai. Aisa internet pe different formats bhi milta hai. But after
more or less reviewing some 50-60 formats and watching also maybe some thousands of CV which came to me for my official purpose. Somehow this John David Alonzo's format I like very much. This please type the name of the format will come. The same thing. You just write John David Alonzo CV. It will come. Then same way I have copied, no, you take it. And then you want to do little fine tuning here and there, it's all fine. But agar samne kuch rehta hai, toh banane mein easy rehta hai. Toh isko dekh sakte. Abhi kya kya cheez interview mein dikha jata. Because normally people starts reading from the top, not from the bottom. Now, so many places we see, people start from Madhyamik, High Secondary, Graduation, so last qualification, actually the person who is already graduated, now, it is understood he has passed the Madhyamik and Ukhya Madhyamik. So it is not required to write there, at least on the first page. You put, okay, this is my BBA. So, fine. Probably just that. That is enough, yeah. Just to catch the details you give into the second, third page in the Madhyamik, I got maybe all papers, how much marks, these, that, immaterial. But first page, okay, BBA, BTech, BE, whatever is your final qualification. Some additional diploma, these, that, which will catch that fraction. Non-academic extracurricular activities, very, very important, because in this room, suppose all these people, you are going for one job, your qualification will remain all same. So differentiation will happen only in non-academic things. If somebody is playing cricket as a captain for the college, that means that person is little different. Somebody is having some other qualification, maybe a good painter or a guitarist, something that has to come into the first place. Because that is the point we face some interest. This fellow is something different. No mistakes on the grammar, punctuation, side margin, etc., etc. Because if there is a mistake, then it will carry a negative mark for you unnecessarily. Brief and sleek, clumsy name. First page only, just the bullet points with properly decorated so that it catches the eyes of the employer. Age, address, date of birth, contact number, etc., etc., all into the last. Why contact address and contact phone number will be required? In case they feel interest, na? So, if interest ho gaya, to last page mein jaake aapka number dekh lega. If wo sab dekhe pehla page mein zarurat nahi hai. Max to max, you give only your mobile number on the top. Name, mobile number. Aaj ki tarikh mein wohi ek kaam pe lagta. Baaki 3x2 Panchanon Tala Lane, my address, wo sab piche. Zarurat nahi hai. But bahut sa fir dekhna padta hai. Mere liye CV aata hai na. Kitna space loss karta hai usme. See the top of the background of one person. He is a trainer like me. So I planned a joint program along with him. So I was preparing a leaflet. So I told him, Dada, aapka jo background hai, aapko mere ko de do. Kyunki usme do trainers ka profile to dena padega na. So I had given him a target. Dada, 30 words mein aapka profile bana ke mere ko de do. So utna jagah nahi hai. Ek page ka leaflet hai na. Kitna hum log likhenge. So first time, even I told him, 30 words is the limit. I will put my background also in 30 words and he will give me 30 words. So, unhone mere ko wo diya usne. Kaisa hai background? MBA 6 words. I told you 30 words is the limit. You squeeze it. Keeping the main sense same, squeeze it. So, next time, unhone kuch reduce karke mere ko diya 42 words. I said, again, nothing new. 30 words means 30 words. That is the limit. Then again, he reduced little bit. It came to 36 words. I said, nothing doing. I am not going to accept it. I will not put your background. Because I told 30 words, the more than that space is not there. Then finally, he has reduced to this one, 30 words. Now tell me, is there any big difference between this 54 to 30? Yes. Kahan pe hai? He is MBA now, I can understand from both the places. He is Six Sigma, I understand from both the places. He is having 18 years experience, I understand from all the places. Lekin what are the topics? Sara ji mentioned it, yeah, yeah, but crisp. That means the same message. That's the change. 54 to 30, we can bring it. Yes. That is the point, that you are making your CV.
अगर आप चाहो तो उसको क्रिस्प कर सकते हो, देन ओनली इट विल कैच द पीपल आईज. इतना लंबा चौड़ा बड़ा कर देने से नहीं होगा. इज एन एग्जाम्पल विद सच ए बैकग्राउंड ऑफ ए पर्सन, हाईली क्वालिफाइड एक्सपीरियंस. उसको भी देखो 54 के नीचे वो बोल रहा था नहीं लिख सकते, फिर दबा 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 के मैंने उसको 30 नहीं लिख आया, एंड ओवरऑल एसेंस रिमेन सेम. तो आपका भी जो बना रहे हो ऐसा ही क्रिस्प करो तो पीपल विल गेट द इंट्रैक्शन. क्वेश्चन यहाँ पे है, आप जब जा रहे हो इंटरव्यू रूम पे आपके हाथ में क्या है उस टाइम पे, कुछ है? आप जब इंटरव्यू रूम पे जा रहे हो इंटरव्यू देने के लिए आपके हाथ पे आपके पास में है क्या, कुछ है? कुछ नहीं है, जॉब नहीं है ना, कुछ तो नहीं है, बेकार. अगर अच्छा इंटरव्यू दिया तो एक चांस क्या होगा, जॉब मिल सकता है. अगर इंटरव्यू अच्छा भी नहीं हुआ तो लॉस होने का कुछ है, फिर भी कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट होगा क्योंकि एटलीस्ट एक इंटरव्यू देने का एक्सपीरियंस तो गैदर करके आएगा. नहीं है, मुझसे कुछ नहीं ले सकता इंटरव्यूअर, मेरा लॉस करने का कुछ नहीं है, गेन करने का चांसेस है. एक अगर जॉब नहीं गया तो सबसे अच्छा है, अगर जॉब नहीं भी मिला एटलीस्ट थोड़ा सा एक्सपीरियंस मिलने का तो चांसेस है. तो दिस इज माई कंडीशन. अभी उल्टा साइड में तुम इंटरव्यूअर का कंडीशन सोचो. नॉर्मली देयर सीनियर एग्जीक्यूटिव ऑफ एनी कंपनी, हो सकता है कि वो बाहर ही कोई सिटी से आए होगा, बेंगलोर से बॉम्बे से इंटरव्यू करने के लिए. जैसे मैं भी जाता था कंपनी के लिए उस टाइम में दिल्ली से भुवनेश्वर तक भी आया कि टी यूनिवर्सिटी में, तो क्या दिल्ली से कलकत्ता आओ, कलकत्ता से नेक्स्ट डे भुवनेश्वर जाओ, कितना खर्चा हो गया कंपनी का, फ्लाइट फेयर दो, होटल खर्चा दो, अप एंड डाउन, प्लस दो तीन दिन का तुम्हारा ऑफिस में तुम काम नहीं कर रहे हो इंटरव्यू लेने के लिए, अप एंड डाउन कर रहे हो, तो वो तुम्हारा जो सैलरी का हिसाब से पकड़ो तो कितना हो गया, देखा जाएगा कि 1.5 लाख रुपया कंपनी का खर्चा होगा एक कैंपस इंटरव्यू करने के लिए. और उसमें रॉन्ग कैंडिडेट सिलेक्शन हो गया तो जो मैनेजर आया था इंटरव्यू लेने के लिए उसका पोजीशन कंपनी में क्या होगा, क्वेश्चन मार्क. और नेक्स्ट टाइम इसको फिर टीम पे लिया जाएगा इंटरव्यू लेने के लिए, क्योंकि लास्ट टाइम आपने जो लेके आया था बेकार की सब था, तो आपकी कंपनी में आपका पोजीशन लॉस होने का बिग रिस्क है. और आपको करना भी क्या है, आपको 20-25 ऐसा लड़का दे, मैं जब कीट में आता था मेरे को एक दिन में 20 कैंडिडेट देता था, 20 कैंडिडेट्स आप 5-10 मिनट करके डिस्कस करो एंड यू डिसाइड. एक बंदे को 5-7 मिनट में डिस्कस करके क्या समझ में आएगा, पकड़ लो. और उसमें से अगर रॉन्ग सिलेक्शन होगा तो ब्लेम मेरे को आएगा. तो अभी कंडीशन किसका खराब है, इंटरव्यूअर का जो ये इंटरव्यू दे रहा है. तो डरने का क्या है, डरने का क्या है, एकदम बिंदास जाने का अंदर, कि अंदर में जो बैठे हैं उसका हाल मुझसे भी खराब है. प्रैक्टिकली अंदर में जो बैठा है उसकी कंडीशन मुझसे भी खराब है, क्योंकि उसको खोने का चांस है, उसको पाने का कुछ नहीं है. देखो अगर तुमने अच्छा कैंडिडेट रिक्रूट किया, सही है, तुमको इसीलिए तो भेजा गया था कंपनी, तुमको भेजा गया था किसके लिए, सच्चा कैंडिडेट लाने के लिए. लेकिन अगर गड़बड़ हो गया, कैंडिडेट काम नहीं कर पाया, तो पूरा ब्लेम उसको. उसको देखो अपोजिट कंडीशन है, कुछ पाने का नहीं है लेकिन खोने का बहुत रिस्क है. अगर आपकी साइड से अगर देखो आपको कुछ खोने का रिस्क ही नहीं है, पाने का चांस है, तो फिर डरने का क्या है. इंटरव्यू देने के जाना है फुल एकदम बिंदास, कोई टेंशन की बात नहीं. हाँ प्रिपरेशन लेना है 50-1, दैट इज ओके. लेकिन टेंशन लेने का नहीं है कि अंदर में जो लोग बैठे हैं वो टाइगर या लायन है, ऐसा ऐसा नहीं, वो भी दुखी आत्मा ही है, हमसे भी खराब कंडीशन में है, हमसे भी खराब कंडीशन में है, क्योंकि उसको होने का बहुत चांसेस है, हमको पाने का चांसेस है. ए काइंड ऑफ ए सूदिंग टाइम फॉर द कैंडिडेट, टेंशन पे है, चलो बोलो तुम्हारे बारे में थोड़ा सा बताओ, ऐसे ही हम लोग छोड़ देते हैं. और उस टाइम पे हम लोग क्या चालू करते हैं, सर मेरा नाम है सो एक्सेंट्रो, माई फादर्स नेम इज सो, माई मदर इज अ हाउस वाइफ, मेरा ब्रदर अभी क्लास 10 में पढ़ रहा है, उसको लास्ट मंथ में सर उसका मैथ्स में वो 50 में 49 मिला है उसको, ऐसा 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 राम कहानी हम लोग चालू करते हैं. अभी बोलो तुम्हारा जॉब पाने के लिए इस पॉइंट्स का किसका 1% भी कंट्रीब्यूशन है, नथिंग, देन व्हाई यू आर वेस्टिंग द टाइम एंड अपॉर्चुनिटी. अगर ये क्वेश्चंस तुमको दिया यू शुड बी फुल्ली रेडी विद ए पावर पैक्ड थिंग, कि अगर ये मौका दिया तो उसमें बॉम्बर्ड कर देना है.
क्या क्या बताना है, पहले से सोच के रखो कि मेरा कैरियर में, मेरा लाइफ में मैं क्या क्या एक्स्ट्रा चीज में बता सकता हूँ। अगर बताने का कुछ लायक है, अच्छा है, नहीं है, तो अभी से तैयार करो ना। शायद एक साल के बाद, दो साल के बाद जब इंटरव्यू देगा भाई, इस टाइम आपके पास बहुत कुछ रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, ये वो सब में इन्वॉल्व हो जाओ, कुछ एडिशनल कोर्स, कुछ भी करते रहो, कोई सोशल सर्विस करते रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब एक दो साल के बाद तुम जाओगे, तो यहाँ पे जब मैं दिया, देखो सबके पास मेरा सीवी है, और जो पोस्ट के लिए हम लोग को इंटरव्यू में बुलाया है, सपोज जो बीटेक चाहिए, उसी लिए तो हम लोग बीटेक वाले सब दिया था ना, उसमें 50 में से वो 5 को बुलाया है, तो दे नोज ऑल वी आर बीटेक, तो वहाँ पे बोलने का नया कैच क्या है, जब बोल ही रहा है कि टेल अस समथिंग अबाउट योर सेल्फ, सर मैं बीटेक हूँ, मैं सर राजन हूँ, सर ये हूँ, अरे तो सब दिया ही है ना सीवी में, वो पढ़ के तो तुमको कॉल किया है कि तुम बीटेक हो, जरूरत नहीं है। वहां पे ये चीज बोलना है जो मेरा सीवी की फर्स्ट पेज पे लिखा नहीं है, जो मेरा सीवी की फर्स्ट पेज पे नहीं लिखा है वो बोलना है कि सर मेरा तो आपने देखा ही होगा, मैं तो आपको सीवी में दिया ही है, दैट इज एक्सपेक्टेड ना, जब आप मेरे को कॉल ही किया है, मेरा सीवी आपने देखा ही है। तो जो वहां पे नहीं लिखा है, सर मैं हमारा जो कॉलेज की हॉस्टल है सर, वहां पे सेक्रेटरी था, वो सब चीज़ तो इम्पोर्टेंट नहीं था, तो उसी में नहीं लिखा है, दैट मीन्स यू आर डिफरेंट। कॉलेज में अगर 100 बंदा एडमिशन लिया है, तो हॉस्टल सेक्रेटरी एक ही हुआ है ना, दैट मीन्स आउट ऑफ 100 इन वन पैरामीटर यू आर डिफरेंट। या सर मैं फुटबॉल में सर हमारा कॉलेज का कैप्टन हूँ, दैट मीन्स अगेन इन फुटबॉल पैरामीटर यू आर वन आउट ऑफ 100। शायद आप पेंटिंग में अच्छा हो या सिंगिंग में, सबके पास ही कुछ ना कुछ है, अगर नहीं है तो बनाओ ना अभी, क्या प्रॉब्लम है। या कुछ मैं सोशल सर्विस करता हूँ फॉर सम एनजीओ, ओल्ड एज पीपल के लिए, सर मैं मेरा पढ़ाई के साथ साथ मैं ये करता हूँ, तो वहां पे लिखा नहीं है, दैट मीन्स यू आर क्रिएटिंग ए पिक्चर दैट यू आर इन वन पैरामीटर डिफरेंट देन अदर्स, और 90% चांस अभी हो जाएगा तुम्हारा फर्स्ट क्वेश्चन उसी में से चालू होगा। अच्छा तुम एनजीओ में जाते हो, ओल्ड एज होम में क्या करते हो, वहां पे क्वेश्चन सब उस लाइन पे गया, एंड यू नो दैट थिंग, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फर्स्ट 5-7 मिनट तो उसमें चलेगा, इसके बाद आएगा सब्जेक्ट कुछ, अच्छा ठीक है बढ़िया, चलो अभी तुमको थोड़ा सा सब्जेक्ट का क्वेश्चन करो, बोल के बाय दिस टाइम यू आर कंफर्टेबल, इनिशियल टेंशन भी चला गया, और आपने वो इंप्रेशन भी क्रिएट कर लिया कि बाकी जो 10 बंदे हैं उसमें से ये बंदा अलग है। तो इसीलिए ये पॉइंट्स को बहुत अच्छा से अपना तैयार करके रखना, अगर मेरे को मौका दिया कि टेल अबाउट योरसेल्फ, मैं क्या बोल के वहां पे बॉम्बार्ड कर सकता हूँ अपने अपने लाइफ में, अपने अपने सोच। जैसे जब मेरा होता था, मैं एक्चुअली टेबल टेनिस खेलता था, मैं कैलकाटा यूनिवर्सिटी का चैंपियन भी था, तो मैं इंटरव्यू में वो बता देता और मैं दूसरा मैं क्लास लाभ करता था, नहीं चलो देखा गवर्नमेंट जॉब्स 500:1, नॉर्मल गवर्नमेंट जॉब्स नाउ इट इज 500 कैंडिडेट्स वन पोस्ट, maybe some specific jobs where some technical knowledge this that is required, it may be reduced 20 candidates one job, 10 candidates one job, but still it is a very high competition, and everywhere you have to prove that you are different person. So CV ko bhi hum logo ko thoda thoda fine tune karna hai, kiske aadhar pe employer and that particular job role of the employer, because employer is only concerned about his business. Hamara family mein kya problem hai, humko paisa chahiye, hamara job chahiye, meaning is koi kisi ko propose kar raha hai, usse haath aisa hai ya matlab sachi mein propose kar raha hai ya bada bada ke kuch kar raha hai, ye kaise date kar raha hai, are ye sab funda mere ko pata nahi tha, main jab college mein padhta tha tab to main bhi check kar raha tha। So, for this first impression and this initial part of the interview, abhi bhi questioning chalu nahi hua hai. Eye contact when someone else is speaking, agar interviewer mujhse baat kar rahe hai, to kabhi bhi eye nahi hatana. Kab hum log eye hata lete hain? Jab kuch chupana ho. Chupana ho. Dusra, jo padhai karke nahi aaya ho, abhi sir ne question karna chalu kiya. हम लोग कभी भी सर की तरफ नहीं देखेंगे, मतलब कहीं पे भी तुम्हारा जब वीकनेस है
दैट मोमेंट पे हम लोग आई कॉन्टेक्ट खत्म, तो कभी आई कॉन्टेक्ट नहीं रखा। लेकिन आई कॉन्टेक्ट रखना की मतलब ऐसा नहीं है कि स्माइल, इट विल बी सॉफ्ट आई कॉन्टेक्ट, स्माइल ऑन फेस ऑब्वियसली रखना ही है। स्लो हेड मूवमेंट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत लोग का इतना रिजिड हो जाता है ना आउट ऑफ टेंशन, कुछ भी नहीं रहेगा, ऐसा नहीं मतलब सर ने कुछ बोल रहा है, यू आर एग्रीइंग टू दैट। फॉर एग्जांपल थोड़ा सा नॉडिंग कर, हाँ सर तो ये जो हेड मूवमेंट्स ना थोड़ा सा, अगर कोई एक पॉइंट सर ने बताया जैसे यहाँ पे भी बोलो ना भैया तुम अगर तुम्हारा एटीट्यूड अगर चेंज कर लेगा तो मैं कर सकता हूँ, नेगेटिव नहीं सर आपका रख लो हेड मूवमेंट्स नेगेटिव लिटिल बिट। तो हेड मूवमेंट्स इज वेरी इंपॉर्टेंट बट स्लो, बहुत जोरदार। केयर ऑन हैंड फिंगर लेग मूवमेंट जैसे जैसे बताया थोड़ा सा, ओपन पाम ओपन हैंड, थैंक बिफोर एग्जिट, जब तुमको बोल देगा कि हाँ भाई ये हो गया अभी तुम जा सकते हो, तो यू शुड थैंक ऑल ऑफ देम जस्ट फॉर गिविंग द अपॉर्चुनिटी टू कम हियर एंड डिस्कस। क्योंकि आप जैसे 50 लोग तो इंटरव्यू मैंने सीवी डाला था ना, 5 को तो बुलाया है, 45 को तो यहाँ पे आने का ही मौका नहीं मिला, आप तो वो 5 में है लकी जो एटलीस्ट यहाँ तक, तो इसलिए यू शुड गिव थैंक्स टू देम एंड देन एग्जिट। बट एग्जिट मैं शायद एक दिन बताया भी था, नॉट स्ट्रेट एग्जिट, क्या करना है एक बार दिखाओ, अरे प्रैक्टिस को याद है तो खत्म ही होने वाला है, देखते हैं कैसे याद है। एग्जिट तुम्हारा हो गया, चलो एग्जिट इंटरव्यू खत्म उसका, अभी वो एग्जिट कर रहे, देखते हैं सबने फॉलो करो, हम लोग सब कर रहे हैं हाँ हाँ थोड़ा प्रैक्टिस ही करना है, हाँ एग्जिट थैंक यू कम, यही करना था। फर्स्ट इंप्रेशन राइट, ये क्रिएट करने के लिए हम लोग कभी सेकेंड चांस नहीं मिलते हैं, और ये करने के लिए टाइम कितना मिलता है, कितना 2 घंटा 4 घंटा 10 घंटा कुछ ही सेकंड्स, एक ग्लांस तुमने रूम पे घुसा, हम लोग देखा, कोई ना कोई हमारा एक इंप्रेशन बन गया विदाउट एनी लॉजिक विदाउट एनी रीजन, जस्ट योर अपीयरेंस चलना बोलना कैसे, और उसके बाद हम लोग एक मन पे कर लेते हैं, ह्यूमन साइकोलॉजी लाइक दैट। तो आप भी इंटरव्यू तो प्रॉपरली सीवी बनाया सब कुछ किया, कॉल मिल गया, ठीक है अभी हम लोग इंटरव्यू में एंट्री हो रहा है रूम पे, तो फर्स्ट इंप्रेशन तुमको बनाना है कि जब तुम दरवाजे से घुसा शायद गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून कुछ बताया, उसी मोमेंट पे तुम्हारा फर्स्ट इंप्रेशन बन गया, कोई सेकेंड चांस नहीं है, तो उसको अच्छा बनाना है तो उसके लिए पहला क्या होगा, तब तो कोई तुमको देखा ही नहीं है, जस्ट तुम्हारा ड्रेस अपीयरेंस एंड द वॉकिंग यही है, तो यू हैव टू टेक केयर अबाउट दैट थिंग। बेसिक थंब रूल इज दैट नेवर डू ड्रेस डाउन, ड्रेस डाउन मीन्स पर्टिकुलर वो जो कंपनी में तुम जा रहे हो, सभी कंपनी का एक अपना लेवल रहता है, उसका जनरल एम्प्लॉयज एवरीडे जब ऑफिस आते हैं जो लेवल का ड्रेस करके आता है, वी शुड नॉट गो बिलो दैट, दैट इज कॉल्ड ड्रेसिंग डाउन। थोड़ा सा पहले से कल्चर करना पड़ेगा, आजकल इंटरनेट है सभी कुछ पता चल जाता है, जो कंपनी में मैं जा रहा हूँ उन लोगों को जो नॉर्मल एम्प्लॉयज का एवरीडे या ड्रेस लेवल रहता है, अगर वो कंपनी में सबने सूट पहन के ऑफिस में आता है दैट मीन्स आई शुड ऑल्सो गो लाइक दैट, अगर वो नहीं है नॉर्मल शर्ट पैंट पे आता है तो भी हमारे लिए ठीक है, तो ड्रेस डाउन नहीं हो सकता है, वन स्टेप अप ओके, वन स्टेप अप इज ओके। यहां पे नॉर्मल शर्ट पैंट पे हर रोज जा रहा है, वहां पे मैं इंटरव्यू के लिए जा रहा हूं तो मैं ब्लेजर पहन के जा सकता हूं, बिकॉज आई एम मोर सीरियस टू गेट द जॉब देन द नॉर्मल रेगुलर एम्प्लॉय, तो आई कैन गो विद अ ब्लेजर कोई प्रॉब्लम नहीं, या आई कैन गो विद अ टाई, वन स्टेप अप इज ओके बट नॉट ड्रेसिंग डाउन, ठीक है। Why it is important? Because till they tell you to sit, you should not sit. You have come up to the table, but ऐसे ही आके चेयर घुमा के बैठ गया, किसी ने बोला भी नहीं बैठने के लिए, negative marking, all negative markings, huh? So you have to wait. They will tell you, okay, take your seat. तो बैठना है, तब तक के लिए आपका जो खड़ा रहने का
which one you will prefer? Second one. समझ गया ना कैसे खड़ा होने से अच्छा लगता है तो आपको भी ऐसे ही खड़ा होना है. सिंपल सी चीज है. और जो रूम के अंदर वो हो आपकी जो देखो हर फेशियल एक्सप्रेशन का डिफरेंट एक फीलिंग्स हो रहे हैं ना. Which one is your like? First one. Then? Are you interested to go in an interview board like this? No. That second one. That means smile is there, but with a proper measurement. Right? So, this is the your stretcher till they tell you to sit, and this is the smile you should keep into your face. Clear? बैठने का कैसा लग रहा है? दिस पीपल आर वेरी कॉन्फिडेंट. नो. अगर आपने भी ऐसा ही बैठा तो बाकी लोगों को भी समझ में आ जाएगा यू आर नॉट कॉन्फिडेंट. सिंपल सी चीज है. बॉडी लैंग्वेज इज सच अ थिंग ना. यू नीड नॉट टू टेल एनीथिंग, अदर पीपल विल अंडरस्टैंड. जैसे आप लोग भी समझ रहे हो तो अगर आपने भी ऐसा करके ही बैठा तो जो लोग सामने से तुमको देख रहा है इंटरव्यूअर्स वो लोग भी एक ही मोमेंट में समझ जाएगा यू आर अंडर डीप टेंशन. तो ऐसा नहीं बैठने का. लोग क्या करते हैं जो हमारा एकेडमिक्स है उसको बहुत पढ़ पढ़ के जाते हैं बट एकेडमिक्स आर डिस्कस एक्चुअली वेरी लेस इन टू द इंटरव्यू. क्योंकि हम लोगों को ये भी पता है कि आप लोग जो भी पढ़ रहे हो विदाउट ऑल रिस्पेक्ट टू यू आप लोग जो पढ़ रहे हो ये कोई काम की चीज नहीं. क्योंकि इंडस्ट्री में जो काम होता है वो इंडस्ट्री हाँ वो सिखा लेता है लेकिन आपको ये राइट पॉइंट बोला सिखा लेता है बट आपको वो जो लर्निंग एटीट्यूड है कि नहीं उसलिए हमको देखना पड़ेगा. हमको ये पता है कि इसको तो जो भी सीख के आ रहा है इसमें से कुछ नहीं होगा इसको सिखाना पड़ेगा व्हाट एवर यू सेड एक्चुअली बट आपने वो लर्निंग एबिलिटी है या नहीं है वो तो मेरे को इंटरव्यू में चेक करना पड़ेगा. तो उसके लिए मैं क्या करूंगा? मैं तुमको अगर पूछूंगा तुम तो बोलेगा हाँ पे हाँ मिला लेगा हाँ सर सब कर लूंगा. लेकिन हमको तो वो करके अपनी जॉब को खोजते में नहीं डालना है ना. अगर रिक्रूटमेंट का बात देखा जाए कि यू डू नॉट हैव द लर्निंग एबिलिटी तो मैनेजमेंट तो मेरे को क्वेश्चन करेगा ना. यू वेंट फॉर द इंटरव्यू यू हैव पिक्ड अप ए रॉन्ग कैंडिडेट एंड आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट. इसलिए मेरे को उल्टा सीधा करके डायने बाय करके क्वेश्चन करना है ऐसा सिचुएशंस क्रिएट करना है जहां से मेरे को पता चले कि यू आर हैविंग गुड और बैड लर्निंग एबिलिटीज. प्रेशर के अंडर काम करना है हाई टेंशन प्रेशर. कैसे समझूंगा तुमको? मैं तुमको बोलूंगा कि हाँ तुम प्रेशर के अंदर काम कर सकते हो ना तुम तो हाँ पे हाँ मिला देगा हाँ हाँ सर करूंगा. लेकिन जब रियल प्रेशर में आएगा कंपनी में अब तब तुम नहीं कर पाते हो तो मैनेजमेंट तो मेरे को पूछेगा ना भैया तुमने गया था इंटरव्यू लेने के लिए यू आर नॉट गुड इन पिकिंग अप द राइट कैंडिडेट्स. तो मेरा पोजिशन जाएगा. तो मेरे को क्या करना है इंटरव्यू बोर्ड में संभव वो प्रेशर सिचुएशन क्रिएट करना है और देखना पड़ेगा तुम उसमें कैसे साउंड कर रहे हो. इसलिए हम लोग क्या करेंगे इंटरव्यूअर्स वी क्रिएट डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिचुएशंस विद इन द इंटरव्यू रूम. और उसका मतलब ही है तुम्हारा अंदर का चीज को थोड़ा सा हम लोग चेक करके देखेंगे कि वो पैरामीटर तुम्हारा कैसा है वो पैरामीटर्स में भी दिस काइंड ऑफ पैरामीटर्स होगा ना. अभी तो सब होगा दो दिन तो इसीलिए हो रहा है कहानी बट थोड़ा सा नोट कर सकते हो कि जैसे तुमको एक टीम में काम करना पड़ेगा 10 बंदे धीरे धीरे तुम्हारा तुम मैनेजर बन जाओगे ना 5 साल के बाद. अगर आपको टीम प्लेइंग एबिलिटीज नहीं है तो आप 10 बंदे को लेकर कैसे काम करोगे? तो इसलिए चेक करना पड़ेगा कि तुम्हारा टीम प्लेइंग एबिलिटीज कैसा है. हाउ गुड और बैड इज योर कम्युनिकेशन स्किल्स. अगर कम्युनिकेशन ठीक नहीं है तो तुम बाकी लोगों से कैसे करोगे? तो ऑल पैरामीटर्स विल बी चेक एंड फॉर दैट मैटर वी विल क्रिएट डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस. चलो देखते हैं आगे. अगर ग्रुप और टीम का डिफरेंस पूछे तो ग्रुप और टीम क्रिकेट का ग्रुप नहीं होता है फुटबॉल का ग्रुप नहीं होता है क्रिकेट का टीम होता है ग्रुप सर इन टीम एवरीवन हैज देयर डिफरेंट रोल एंड दे इन बट ग्रुप में क्या होता है हर बंदे का अलग अलग ऑब्जेक्टिव हो सकता है.
जैसे कॉलेज में हम लोग बोलेंगे ए ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, ए टीम ऑफ स्टूडेंट्स हम लोग कभी नहीं बताएंगे, क्योंकि हर स्टूडेंट का यहाँ पे अलग अलग ऑब्जेक्टिव है। लेकिन जब क्रिकेट होगा, फुटबॉल होगा, तो कभी हम लोग ग्रुप नहीं बताएंगे, ए ग्रुप ऑफ फुटबॉलर्स हम लोग नहीं कहते ना, क्रिकेट टीम, फुटबॉल टीम, क्योंकि वहां पे एक ही ऑब्जेक्टिव है, वो मैच को विन करना। टीम मतलब देयर विल बी ए कॉमन ऑब्जेक्टिव फॉर ऑल द मेंबर्स, ग्रुप मतलब इधर उधर चलता रहेगा। तो ऑफिस में ऑलवेज वी कॉल इट ए टीम, कॉमन ऑब्जेक्टिव द ग्रोथ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, दे इज दैट। तो ये उसी लिए ख्याल रखना, अगर ग्रुप वर्ड यूज करने का पहले कहीं पे थोड़ा सा कॉशस रहना, टीम वर्ड इज ऑलवेज बेटर, ऐसे रहना है, ठीक है ना। उस मोमेंट पे व्हेन इंटरव्यू इज गोइंग ऑन और मे बी व्हेन यू आर वेटिंग, बोथ द थिंग्स। किसको लेना है जॉब पे? ये फर्स्ट वन ब्यूटी पार्लर का जॉब हो तो नो, नॉट ब्यूटी पार्लर, मॉडल्स। But in the normal corporate world, professional world, if we feel, we are tilted, I can say. Interview had not yet started. Maybe this girl is having much more qualifications and all these things. Maybe the real interview sessions, she will do much better. But when we look outside, we see impression ki baat ho raha hai. So, finally, because of the first impression, she has scored little better. So, we have to think about it. हमारा भी जो फर्स्ट इंप्रेशन बनेगा, मेरा ड्रेस, मेरा अपीयरेंस, मेरा बैठना, मेरा खड़ा रहना, जो भी हम कर रहा है, एवरीथिंग इज गिविंग मी 1, 2, 3, 4, 5 मार्क्स एंड ऑल पुट टुगेदर इज द 100। मैं कहीं पे भी एक मार्क्स नहीं कट कर सकता है, बिकॉज रेशियो इज मे बी 50:1, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। साड़ी से भी जा सकते हो, चूड़ीदार से भी जा सकते हो, सूट से भी जा सकते हो, एवरीथिंग इज एक्सेप्टेबल। बट अगेन, व्हाट यू कैन कैरी प्रॉपरली, व्हाट मैचेस टू योर बॉडी स्ट्रक्चर एंड एवरीथिंग, यू आर कंफर्टेबल। बट ऐसा नहीं है कि साड़ी पहन के जाने से नहीं होगा या चूड़ीदार पहन के जाने से नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड। ऑल आर एक्सेप्टेबल इक्वली। एक चीज ख्याल रखना फॉर द गर्ल्स, ज्वेलरी ब्लैक, नेवी ब्लू, डार्क चॉकलेट, ब्राउन कलर्स, पैंट या सूट जो भी है, क्योंकि ऑलवेज यू मे नॉट वेयर सूट बिकॉज ऑफ हॉट एंड ह्यूमिड एरियाज, बट इवन पैंट, शर्ट, शर्ट लाइट कलर, नॉट फ्लोरल पिक्चर पिक्चर लगा के, ऐसा नहीं है, प्लेन शर्ट हो सके कि मैचिंग टाई। सेकेंड थिंग, शू एंड बेल्ट मस्ट बी सेम कलर। अगर ब्लैक शू मैं पहना तो बेल्ट भी ब्लैक पहनना है, अगर ब्राउन शू पहना तो बेल्ट भी ब्राउन पहनना है, ये मिसमैच नहीं होना चाहिए, कंपल्सरी। सर, टाई कोला वाला होना चाहिए या फिर थोड़ा मोटा या फिर या कुछ ज्यादा ही एक्सेसिव मोटा? यू विल चेक नॉट ओनली फॉर टाई फॉर एनी अदर थिंग, व्हाटएवर यू विल बी एबल टू कैरी, यू शुड वेयर दैट ओनली, nothing else, whatever fits to you, because everybody's body structure is not same, whatever fits to you, whatever you can carry properly, you will wear that. Shoe must be well polished, and please remember, we will not see your shoe when you are entering, back of the shoe, you will see back of the shoe when you are leaving the room, because hum log ka aadat hi hai kahin pe bhi last moment pe na सामने तो हम लोग करके घुस जाएंगे, सबको पता है, बट द पर्सन हु इज रियल सीरियस, ही हैज डन द शू पॉलिशिंग इन द मॉर्निंग प्रॉपरली बिकॉज दिस इंटरव्यू। और वो कैसे पता चलेगा, जब वो निकल जा रहा है ना, तब हम लोग पीछे से देखेंगे उसका शू का, पीछे भी है कि नहीं, सामने का तो पता है, सामने लास्ट मोमेंट पे करके आएगा, क्योंकि जो लोग इंटरव्यू ले रहा है वो लोग भी घाट घाट का पानी पी के यहां पे आया। तो बैक ऑफ द शू पॉजिटिवली डू ए प्रॉपर पॉलिशिंग, ठीक, क्योंकि दिस इज गिविंग ए रॉन्ग इंटरप्रिटेशन। थंब रूल, किसी भी हालत पे
इस जगह के ऊपर हाथ नहीं जाएगा, अबव योर लिप नेवर, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे हाथ गया मतलब वो जब होता है अंदर में ऑटोमेटिकली जाता है ऐसा। तो थम रूल, हम लोग इस लेवल के ऊपर हाथ को नहीं उठाएंगे, दैट शुड बी प्रैक्टिस, क्योंकि इस लेवल के ऊपर हाथ तभी चला जाएगा ऑटोमेटिक जब मेरा अंदर में टेंशन कुछ चल रहा है, फ्रस्ट्रेशन आ गया है। फ्रस्ट्रेशन आने से हम लोग ऐसा करते हैं ऑटोमेटिक, क्यों करते हैं? तो ये जो ऑटोमेटिक है उसको हम लोग थोड़ा सा नोइंगली प्रैक्टिस करके ना कंट्रोल करना है, सो दैट ड्यूरिंग दैट टाइम इंटरव्यू आई डू नॉट डू लाइक दैट। अगर किया तो बाकी लोगों के पास वो सिग्नल से आ रहा है कि आई एम अंडर टेंशन, आई हैव ऑलरेडी बिकम फ्रस्ट्रेटेड अगेंस्ट द क्वेश्चंस मे बी। तो ये थोड़ा सा ख्याल रखें। ये तीनों को कैसा लग रहा है? एक एक पर्सन का ऑब्जर्विंग का कैपेसिटी एक एक टाइप का है। जैसे हम लोग एक दिन किया था ना, यहाँ का साइकोलॉजी सबका अलग अलग है, आंखें पट्टी बांध के हम लोग देखा था, तो यहाँ पे भी जो भी हम लोग देख रहा है इंटरप्रिटेशन तो अलग अलग हो सकते हैं सबका, ठीक है ना। बट मोर ऑर लेस एटलीस्ट टू मी आई डोंट फील कि दे आर फ्रस्ट्रेटेड। जैसे हम लोग लास्ट पिक्चर में था, यहाँ पे जैसे इन लोग फ्रस्ट्रेटेड लग रहा था, यहाँ पे मेरे को उतना फ्रस्ट्रेटेड नहीं लग रहा है। टू मी दे आर सोच पे डूबे हुए हैं, कुछ चीज के लिए डीपली थॉट्स पे है। डीप थॉट्स इज नॉट ऑलवेज रॉन्ग। कोई एक मैथ्स तुमको नहीं मिल रहा है, तुम उसको सोच रहे हो उसको, अगर एक्स स्क्वायर को अगर मैं एक्स क्यूब करूँ तो उसको कैसे कर, इट इज ए पॉजिटिव थिंग। बट फ्रस्ट्रेशन इज डिफरेंट, ये मैथ्स मेरे से नहीं होगा, दैट इज अ डिफरेंट थिंग। लेकिन वो मेरे को होगा और मैं और थॉट्स लगा रहा हूँ उसमें, क्या हो सकता है क्या हो सकता है। तो यहाँ पे जैसे मेरे को लग रहा है उसका अलग से, मेरे को जो लग रहा है कि दिस ऑल थ्री आर कोई एक प्रॉब्लम्स को लेके सोच रहा है, जो प्रॉब्लम्स का वो सोल्यूशंस ढूंढ रहा है इन ए पॉजिटिव सेंस, बट स्टिल ही इज डिगिंग आउट दैट पर्टिकुलर सोल्यूशन, ये मेरे को लग रहा है। बट डेफिनेटली आपका अलग हो सकता है। आई कॉन्टैक्ट व्हेन समवन एल्स इज स्पीकिंग, अगर इंटरव्यूअर तुमसे कोई बात कर रहे हैं तो कभी भी आई नहीं हटाना। कब हम लोग आई हटा लेते हैं? जब कुछ छुपाना हो, छुपाना हो। दूसरा, जो पढ़ाई करके नहीं आया हो, अभी सर ने क्वेश्चन को न चालू किया, हम लोग कभी भी सर की तरफ नहीं देखेंगे। मतलब कहीं पे भी तुम्हारा जब वीकनेस है दैट मोमेंट पे हम लोग आई कॉन्टेक्ट करते हैं, तो कभी आई कॉन्टेक्ट नहीं। लेकिन आई कॉन्टेक्ट रखना के मतलब ऐसा नहीं है कि स्माइल, लिटिल बिट सॉफ्ट आई कॉन्टेक्ट, स्माइल ऑन फेस ऑब्वियसली रखना ही है। स्लो हेड मूवमेंट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत लोग का इतना रिजिड हो जाता है ना, आउट ऑफ टेंशन कुछ भी नहीं, ऐसा नहीं। मतलब सर ने कुछ बोल रहा है, यू आर एग्रीइंग टू दैट, फॉर एग्जाम्पल थोड़ा सा नॉडिंग कर, हाँ सर तो ये जो हेड मूवमेंट्स ना थोड़ा सा, अगर कोई एक पॉइंट सर ने बताया, जैसे यहाँ पे भी बोलो ना भैया तुम, अगर तुम्हारा एटीट्यूड अगर चेंज कर लेगा तो मैं कर सकता हूँ, नेगेटिव नहीं सर आपका राखी होगा, हेड मूवमेंट्स नेगेटिव लिटिल बिट। तो हेड मूवमेंट्स इज वेरी इंपॉर्टेंट बट स्लो, बहुत जोरदार केयर ऑन हैंड फिंगर लेग मूवमेंट, जैसे जैसे बताए थोड़ा सा, ओपन पाम ओपन हैंड, थैंक बिफोर एग्जिट, जब तुमको बोल देगा कि हाँ भाई ये हो गया अभी तुम जा सकते हो, तो यू शुड थैंक ऑल ऑफ देम जस्ट फॉर गिविंग द अपॉर्चुनिटी टू कम हियर एंड डिस्कस। क्योंकि आप जैसे 50 लोग तो इंटरव्यू सीवी डाला था ना, 5 को तो बुलाया है, 45 को तो यहाँ पे आने का ही मौका नहीं मिला। आप तो वो 5 में है लकी जो एटलीस्ट यहाँ तक, तो इसलिए यू शुड गिव थैंक्स टू देम। एंड देन
एग्जिट, बट एग्जिट मैं शायद एक दिन बताया ही था, नॉट स्ट्रेट एग्जिट. क्या करना है एक बार दिखाओ, प्रैक्टिस को याद है, खत्म ही होने वाला है, देखते हैं कैसे याद है. एग्जिट तुम्हारा हो गया, चलो एग्जिट इंटरव्यू खत्म उसका, अभी वो एग्जिट कर रहे, देखते हैं सबने फॉलो करो. हम लोग सब कर रहे हैं, हाँ हाँ थोड़ा प्रैक्टिस ही करना है. हाँ एग्जिट, थैंक यू, कम यही करना. व्हाट आर योर हॉबीज एंड इंटरेस्ट्स, पहले से ही प्लान करके रखो कि इस क्वेश्चन से अगर आता है तो मैं क्या बताऊं. उस टाइम पे फंबल करने का कुछ नहीं, इट इज ए नोन क्वेश्चन. एंड वो हॉबी एंड जो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होना चाहिए. अगर आपने बताया कि आई लाइक क्रिकेट, इंडिया में तो ऑलमोस्ट 70 crores क्रिकेट को लाइक करता है, वेयर यू आर मेकिंग द डिफरेंस. क्रिकेट म्यूजिक वो भी सुनने का सभी का ही है, फर्क क्या पड़ेगा. हाँ म्यूजिक अगर कुछ प्ले करने का है तो दैट इज डिफरेंट थिंग, कि मैं गिटार प्ले करता हूँ, प्लेइंग इज डिफरेंट थिंग अगर है तो. लेकिन सिर्फ म्यूजिक सुनता हूँ ये कोई हॉबी नहीं हुआ, जहां पे तुमने वैल्यू ऐड हो रहा है तुम्हारा कैरेक्टर. क्रिकेट गुड इफ यू आर प्लेयर, तो वॉचिंग ओनली यूजलेस. तो ऐसा कुछ अपनी कैरेक्टर के साथ अटैच करके रखो, जो अगर मौका दिया गया वहां पे मैं बोला उसमें समथिंग डिफरेंस यू कैन क्रिएट. सर न्यूज़पेपर रीडिंग बोल सकते हैं क्या? बोल सकते हो, बट ज्यादा वैल्यू नहीं कैरी करेगा. रीजन इज दैट न्यूज़पेपर भी ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से मैक्सिमम लोग ही पढ़ते हैं. व्हाट इज द स्पेशलिटी इन दैट? समथिंग स्पेशलाइज्ड यू हैव टू टेल. हो सकता है कि आपको अच्छा पेंटिंग का है, म्यूजिक आप गाना गा लेते हो अच्छे से, हो सकता है कि आपको पब्लिक स्पीकिंग बहुत अच्छा है, आपने कोई एनजीओ के साथ काम करते हो, कोई पर्टिकुलर स्पोर्ट्स आप खेलते हो, ऐसा कुछ भी हो सकता है जो समथिंग डिफरेंट हो जाए. और अगर ऐसा कोई भी टॉपिक आपके हाथ पे नहीं है तो अभी से कर लो ना, एक फोटोग्राफी, बर्ड वॉचिंग, कितना कितना सब्जेक्ट है, पोल्यूशन कंट्रोल. आज की तारीख में यंग बॉयज वी आर, इफ यू से ये सर हमारा जो हॉबी है ये पोल्यूशन कंट्रोल के ऊपर काम करना, वाटर सेविंग के ऊपर काम करना, समथिंग डिफरेंट एंड रिलेवेंट फॉर नाउडेज सिचुएशन एज ए सेंसिबल सिटीजन. ऐसा कुछ कर लो ना, क्या प्रॉब्लम है. हाउ मच सैलरी विल यू एक्सपेक्ट फ्रॉम योर फर्स्ट जॉब? ये क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा. वहां पे हुआ था ना, चलो भाई सैलरी डिस्कस कर लेते हैं, वो सब मूवी था राजू को. तो सैलरी जब आएगा पॉइंट, व्हाट वी शुड टेल, अगर सिलेक्शन हो गया चलो मोर ऑर लेस, भाई चलो हाउ मच यू आर एक्सपेक्टिंग, कितना बोलो. हाउ मच यू आर एक्सपेक्टिंग, दैट इज अ क्वेश्चन. And you will not get 20-30 minutes time. Immediately you have to say something. So 10,000, 20,000, 25,000, 5,000. Kitna bolo? Salary ko itni na hai, mai importance na hi diye. What do you think? The question is already placed to you. How much salary you are asking? Salary is not a. So question is clear, and see our condition of answering. Fortunately, this is not the interview board, but if it is asked in the interview board, we will do the same thing. So that's why get prepared. First thing, we will never say any figure because we don't know the real market. Agar aapne pakad liya, sir 10,000. Ho sakta hai ki this company is having budget for 20,000 for fresher. I don't know na. Different companies having different budgets. So agar 20,000 uska budget hai jo log dega younger, so why I should sell myself at 10,000? Or maybe this company is having a budget of only 5,000 rupees. मैं जब 10,000 बता ही दिया तो शायद उसके लिए मैं आउट हो जाऊंगा, क्योंकि 5,000 में भी करने वाला इंडिया में मिल ही जाएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है. उसलिए कोई भी फिगर अगर हम लोग सामने से बता दिया तो आई विल बी इन डीप ट्रबल. तो कोई फिगर नहीं बताना. क्या करना है, पूरा ये सेशन में आपको पैकेज ये वर्ड यूज करना है.
पैकेज ऑलवेज यू हैव टू यूज दिस वर्ड कि सर मैं तो पूरा पैकेज का देख रहा हूँ सर. सैलरी इज ए पार्ट ऑफ द पैकेज. हो सकता है कि सैलरी कम है लेकिन उस कंपनी में ट्रेनिंग फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा है. आई एम यंगस्टर, मेरे को अभी आगे का 2-3 साल में जितना नया नया ट्रेनिंग्स मिलेगा वो मेरा कैरियर में वैल्यू एड करेगा. तो इवन सैलरी सपोज इज लेस बट ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटीज मोर, तो क्या पैकेज कैसा बन गया? डिफरेंट हो गया ना. दूसरा, हो सकता है कि मेरा आज की सैलरी थोड़ा सा कम है लेकिन प्रमोशन थिंग्स इन दिस कंपनी इज मच बेटर. कि 2-3-4 साल में शायद जो लोग आज यहाँ पे स्टार्ट कर रहा है, मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ, बट मेरा प्रमोशन की स्किल जैसे बढ़ेगा और इन लोगों को धीरे धीरे बढ़ेगा तो मैं 5 साल के बाद इसके ऊपर चला जाऊँगा बिकॉज ऑफ दैट कंपनीज नेचर ऑफ बिजनेस. तो मेरा पैकेज डिफरेंट हो गया. तीसरा, हो सकता है कि ये कंपनी में सैलरी कम है लेकिन ट्रेनिंग जो होता है वो जर्मनी में होता है. ये कंपनी में आज सैलरी हाई है, ट्रेनिंग कहाँ पे होता है? काशीपुर. तो कौन सा हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो गया? जर्मनी. काशीपुर और जर्मनी, 6 महीने जर्मनी जाके वहाँ पे रहने का सब कंपनी के एक्सपेंसेस में ट्रेनिंग होगा. और एक है क्या काशीपुर में जो रेलवे का जो यार्ड है ना, सीमेंट की गोडाउन जो है उसकी बाजू में. लेकिन यहाँ पे सैलरी कितना है? 5,000 रुपया और यहाँ पे 15,000 रुपया. तो ऑलवेज यू टेल एज ए पैकेज कि सर मैं तो पूरा पैकेज की देख रहा हूँ. सैलरी एक पार्ट तो है सर, वो तो ठीक है, लेकिन मेरे को अपना ट्रेनिंग की फैसिलिटीज, अपना फ्यूचर ग्रोथ की फैसिलिटीज, ये वो सब मिला के मैं देख रहा हूँ. तो आप किसी हालत पे फिगर नहीं बता रहे, लेट देम से द फिगर. चलो भाई हमारा तो कंपनी में 15,000 रुपया हम लोग फिक्स किया है तो इज इट ओके फॉर यू? तो तुमको पता चला ना क्या फिगर है, वो साइड से आया. आप खुद नहीं बता रहे हो, आप ऑलवेज पैकेज पैकेज करके और पैकेज के साथ और भी कुछ मसाला डालो. मैं जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ कि फॉरेन ट्रेनिंग हो सकता है, प्रोमोशन हायरार्की हो सकता है, ग्रुप कैसा है, कंपनी के बिजनेस कैसा. अच्छा फॉर एग्जांपल एक छोटा सा कंपनी जहाँ पे 5-10 लोग काम करता है, वहाँ पे तुमको 20,000 रुपीज सैलरी दे रहा है आज की तारीख में, लेकिन पता नहीं कि 2 महीने के बाद भी वो नौकरी रहेगा, कंपनी रहेगा नहीं रहेगा, छोटा सा. दूसरा टाटा स्टील मैनेजमेंट ट्रेनी ले रहा है बट नॉट 20,000, 15,000 रुपीज बट वो टाटा स्टील. किसी ने अगर पूछा भाई तुम कहाँ पे नौकरी करते हो? टाटा स्टील में. बता पाऊंगा ना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पेक्ट. अच्छा तुम टाटा स्टील में काम करते हो, इंडियन ऑयल में काम करते हो. सो कंपनी नेम इट इज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ माई पैकेज, नॉट ओनली माई सैलरी. तो ये ऐसा सोच के पैकेज वर्ड यूज करना और ऐसा ऐसा मसाला डाल के बात करना, उसमें डेफिनेटली सर CPC इज ए पार्ट. एंड आई बिलीव यू आर ऑल देयर सीनियर्स within the company's rules and regulations, whatever is there, you will give me, but I will not look only into the CPC. Not only the salary, I will see the totality, package. अगर group और team का difference पूछे तो group और team, cricket का group नहीं होता है, football का group नहीं होता है, क्रिकेट का टीम होता है, ऑल आर करेक्ट. ग्रुप एंड टीम मींस मोर देन वन नंबर ऑफ पीपल टुगेदर, बट ग्रुप में क्या होता है, हर बंदे का अलग अलग ऑब्जेक्टिव हो सकता है. जैसे कॉलेज में हम लोग बोलेंगे ए ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, ए टीम ऑफ स्टूडेंट्स हम लोग कभी नहीं बताएंगे, क्योंकि हर स्टूडेंट का यहाँ पे अलग अलग ऑब्जेक्टिव है. लेकिन जब क्रिकेट होगा, फुटबॉल होगा, तो कभी हम लोग ग्रुप नहीं बताएंगे ए ग्रुप ऑफ फुटबॉलर्स, हम लोग नहीं कहते ना क्रिकेट टीम, फुटबॉल टीम, क्योंकि वहाँ पे एक ही ऑब्जेक्टिव है, वो मैच को विन करना. टीम मतलब देयर विल बी ए कॉमन ऑब्जेक्टिव फॉर ऑल द मेंबर्स. ग्रुप मतलब इधर उधर चलता रहेगा. तो ऑफिस में ऑलवेज वी कॉल इट ए टीम, कॉमन ऑब्जेक्टिव द ग्रोथ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज दैट. तो ये उसी लिए ख्याल रखना, अगर ग्रुप वर्ड यूज करने का पहले कहीं पे थोड़ा सा कॉशस रहना, टीम वर्ड इज ऑलवेज बेटर. चलेगा, अगर लगाना भी है तो एकदम माइल्ड, बिकॉज आपके लिए जो परफ्यूम ठीक है दूसरा लोगों के लिए वही परफ्यूम का स्मेल
ठीक होगा इसका कोई गारंटी नहीं है। अभी जो इंटरव्यूअर वो आपसे 2 फीट का डिस्टेंस पे बैठे हैं, अगर वो पर्टिकुलर स्ट्रॉन्ग परफ्यूम जो है उसको अच्छा नहीं लग रहा है तो इंटरव्यू के स्टार्टिंग में ही तो हो गया ना, जब एंट्री हुआ तभी खत्म हो गया, क्योंकि उसको अच्छा नहीं लग रहा है वो पर्टिकुलर स्मेल। और हर पर्सन का वो स्मेल की सेंस अलग अलग है, उसलिए ना दुकान में इतना वैरायटी की रहता है, उसलिए अगर परफ्यूम यूज करना है एकदम माइल्ड, जो किसी का डिस्टर्बेंस क्रिएट ना कर, एकदम क्लोज विसिनिटी में रहेगा। मतलब तुमको देखो 20 में एक होना है या 50 में एक होना है, कोई भी जगह में 1% भी जगह हम लोग छोड़ नहीं सकते, हर जगह पे देखना है, इंक्लूडिंग दिस परफ्यूम टू शू पॉलिशिंग। इट इज नॉट दैट इजी कि मैंने बीटेक कर लिया, मतलब जॉब मिल गया। इंडिया में हर साल में 5 लाख बीटेक निकलता है, जॉब 50,000 कुछ फेमस था। जब जब भी टेंशन में आया स्पेशली फील्डिंग के टाइम पे नेल बैंक तो चलता ही था हमको, बहुत सारा हमारा फ्रेंड्स लोगों का भी ऐसा रहता है देखना। तो अगर आपने भी ऐसा किया तो जो इंटरव्यूअर्स है द सेम मैसेज गोज टू दैट यू आर ऑलरेडी अंडर, जो लोग शायद टेस्ट कर रहे हैं तुमको उस टाइम पे कि कितना स्ट्रेस वो ले सकता है कि नहीं, उसलिए वो क्रिएट कर रहा था और आपने भी वो सिग्नल दे दिया कि हाँ आपने क्रिएट कर रहा था, मैं ऑलरेडी स्ट्रेस पे आ गया। मतलब जो बोलिंग वो कर रहा था तुमने वैसे ही कैच उठा दिया, तो वो ख्याल रखना। हैंड प्लेस्ड ऑन चीक, देखना हम लोग भी कभी सोचते हैं ना ऑटोमेटिकली हमारा हाथ यहां पे आ जाता है, कुछ सोच रहा है डीप डीप। बहुत सारा टाइम पे हम लोग क्या करते हैं फिंगर में ऐसा ऐसा करते रहते हैं टेबल के ऊपर, इन द क्लास ऑलवेज, दैट मींस उस टाइम पे हमारा माइंड इस पे नहीं है, इधर उधर घूम रहा है एंड दैट कम्स इनटू माय फिंगर। अगर इंटरव्यू बोर्ड पे भी बाय चांस आपने ये कर लिया कि दैट मैसेज गोज टू द इंटरव्यूअर्स कि योर माइंड इज नॉट इनटू दिस सेशन नाउ फॉर इंटरव्यू, दैट मींस यू आर नॉट सीरियस फॉर दिस इंटरव्यू। आप यहाँ पे बैठे तो हो लेकिन आप इधर उधर क्या क्या सोच रहे हो, तो ये सब एक्चुअली गलती की साइड पे चले, नेगेटिव्स। आपने समझोगे कि मैं तो हर क्वेश्चन के अच्छा आंसर दिया, मेरे को फिर भी जॉब नहीं मिला, शायद ये सब जगह में इतना नेगेटिव्स हो गया आपका, वो क्वेश्चंस के आंसर सब साइड में। एंड ओपन हैंड ओपन पाम इज द बेस्ट स्ट्रक्चर, दिस इज अ सिंबल दैट दिस पर्सन इज ओपन। इफ आई सिट लाइक दिस ऑन माय लैप like this, if it is on your lap, normally nobody will be able to see. Okay. Normally you are into the table in the front. So normally the hands, whenever you are speaking, if it is like this open, that gives a straight message and acceptability to the audience and the listeners. This person is a normally no open. These fellows are in tension? No. Nervous? Under stress? तो आप लोग भी सब बॉडी लैंग्वेज जानते हो, राइट? विथ वन ग्लैंस यू कैन टेल, राइट? दैट मींस आप भी अगर ऐसा ही स्टांस पे हो तो जो भी लिसनर्स है ऑब्जर्वर्स है इन वन ग्लैंस दे विल ऑल्सो अंडरस्टैंड योर इनसाइट। जैसे ये बोल रहा है कुछ, देखो उसका ओपन हैंड है, उसीलिए उसको उतना कॉन्फिडेंट भी लग रहा है देख के। आपका भी जब बात कर रहे हो ना हैंड्स ओपन रहेगा तो सेम वे others will also feel that you are a confident, trustable, open person. Same with the second person who is, say, explaining to his customer or somebody. Hands are open. They automatically aa jayega. The moment you are telling something truth by your heart, it will be like this. Bahut carefully rakhna. Kaise karna hai, dekho. अगर किसी हालत पे आपने ऐसा स्टैंड लिया दैट इज ए क्लियर मैसेज यू आर इन ए डिफेंसिव मोड। हाथ हम लोगों को नॉर्मली ऐसा आ जाता है व्हेन वी आर रजिस्टरिंग समथिंग और वी आर इन ए डिफेंसिव मोड, तो कभी इंटरव्यू बोर्ड में ऐसा सिचुएशंस पे नहीं आएगा, क्योंकि आई शुड बी ऑलवेज प्रोजेक्ट माई सेल्फ
as a open person, not a closed person. और ये जो पॉइंट्स है नॉर्मल लाइफ पे भी फॉलो करके थोड़ा वे सम प्लेसेस अभी क्या हो रहा है दे विल कीप यू वेटिंग फॉर 2-3 आवर्स फर्स्ट दैट इज ऑल्सो अनदर वे ऑफ नाउ इंटरव्यूज गोइंग ऑन तुमको 10 बजे बोला देखो 10 बजे टाइम है आ जाओ आप लोग 10 बजे आ गया कोई एक कॉमन जगह में ना एक रूम खोल दिया सबने बैठो वहां पे 10 बजे टाइम है 10 बज गया 11 बज गया 12 बज गया 1 बज गया तुमको बुला नहीं रहा यू आर गेटिंग अपसेट फ्रस्ट्रेटेड थोड़ा बहुत इधर उधर बात भी करना चालू कर दिया ये लोग क्या है इन लोगों को टाइम का कोई परवाह नहीं है ये वो सब कमेंट्स तुमने कर रहे हो बट यू नेवर नो यू आर अंडर सीसीटीवी कैमरा सर्विलियंस एंड दे आर ओनली वॉचिंग फ्रॉम अनदर रूम व्हाट इज यूर बिहेविंग अंडर दैट वेटिंग कंडीशन दैट इज इंटेंशनली क्रिएटेड दे नोस कि दे विल टेक इंटरव्यू एट 2 o'clock दैट्स द रीजन दे टोल्ड यू टू कम एट 10 o'clock अभी 10 से 2 तो तुम्हारा वो ग्रिलिंग हो रहा है क्योंकि इतना वेटिंग कराने से तुम्हारा अंदर में क्या क्या रिपरकशन आ रहा है एज आई टोल्ड यू सो मेनी पैरामीटर्स दे हैव टू चेक टू टेस्ट दैट थिंग दे हैव टू पुट यू इनटू दैट काइंड ऑफ कंडीशंस कुछ कुछ हाँ बहुत सारे जगह में स्पीकर सेट है यू नेवर नो व्हाट एवर यू आर मेकिंग द कमेंट्स ना वो लोग वहां पे बैठ के सुन रहे हैं शायद दो चार गाली भी दे दिए बट ऑलवेज यू आर अंडर सर्विलेंस तो ख्याल रखना कि मैं कैसे बैठ रहा हूँ वहां पे भी ऐसा बहुत टाइम होता है ना कि इंटरव्यू बोर्ड में जाकर सिर्फ मैं ऐसे ऐसे अरे अभी तो बाहर नहीं बैठे नो नो यू आर अंडर सर्विलेंस दे आर वॉचिंग कि नॉर्मल लाइफ में तुम क्या करते हो वहां पे तो तुमने आके हाँ तो हाँ मिला ही देगा बाहर में तुम क्या करो इसलिए दे विल कीप यू मे बी 3-4 आवर्स और उस टाइम पे तुम बाकी लोगों से कैसे बात कर रहे हो तुम कैसे वहां पे बैठे हो व्हाट आर द थिंग्स यू आर डूइंग वेदर यू आर डूइंग ऑल व्हाट्सएप एंड फेसबुक ओनली और यू आर रीडिंग सम बुक्स नाउ टू वी रीड बुक्स ऑन फोन ओनली हो सकता है मतलब मैं यही बता रहा हूँ कि दे विल चेक ऑल दिस थिंग्स रहा है आपको वेट करा के आपका बॉडी एंड माइंड का रिएक्शन स्वरूप रूप से सीसीटीवी कैमरा में देख रहा है सो इवन यू आर वेटिंग यू हैव टू रिमेन विथ योर सेल्फ यू आर अंडर सर्विलियंस मे बी एट दैट टाइम यू कैन शो समथिंग इन ए वे दैट सर्विलियंस में गुड चीज ही वहां पे है अगर वो लोग स्पिन बॉलिंग कर रहे हैं तो मैं भी बैटिंग वैसे ही कर रहा हूँ आई नो कि यू आर वॉचिंग मी सो आई विल बिहेव लाइक दैट एट दैट टाइम मैं वेट कर बाकी लोग जो कर रहे करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं आई नो हम लोगों को क्लास हो गया है क्यों हम लोगों को वेट करा रहा है मेरे को पता है तो मैं अभी वैसे ही वेट कर रहा हूँ तो वहाँ पे वीडियो कैमरा में ना अच्छा पिक्चर्स आ रहा है दिस इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इफ देयर आर 3-4 पर्सन इन टू द इंटरव्यू बोर्ड ऐसा हो सकता है बहुत सारा टाइम रोल प्ले करते हैं किसी एक पर्सन विल बी बिहेविंग हार्श विद लाइक हेडमास्टर कुछ भी बताएगा क्यों क्या बताया एंड ऑलवेज हम लोग को नेचर क्या रहेगा उसके थोड़ा सा दूसरी तरफ अनदर पर्सन विल स्टार्ट बिहेविंग वेरी सॉफ्ट अभी वो लोग देखेगा कि ऐसा सिचुएशन में तुम क्या कर रहे हो सबके साथ इक्वल इंपॉर्टेंस के साथ बात कर रहे हो या जो हर्ष बिहेव कर रहा था उसके थोड़ा सा अवॉइड करके जो सॉफ्ट कर रहा है ना उसके तरफ ज़्यादा अटेंशन दे रहे इफ यू आर डूइंग दैट थिंग यू आर आउट वो लोग रोल प्ले कर रहे हैं इंटर मे बी दिस पर्सन इज नॉट रियली हार्श ही इज बिहेविंग बिकॉज वंस यू आर इनटू द मार्केट आपको सारे के सारे चीज ऐसे ही हैंडल करना पड़ेगा अगर उस मोमेंट पर आपका नेचर ऐसे ही है कि जो हार्श है उसको मैं अवॉइड करके चला जाऊंगा जो सॉफ्ट है उसी के पास भी जाऊंगा देन 50% ऑफ योर कस्टमर्स यू विल लूज बिकॉज दोस कस्टमर्स में भी हार्श आप तो कंपनी की तरफ से बात ही नहीं करोगे उसके साथ आपको सभी के साथ बात करना है तो दे विल इंटेंसली टू जज दैट पैरामीटर ना आपके अंदर है या नहीं है वो रोल प्ले करेगा और आपको उसमें फंसने का नहीं है यू हैव टू गिव इक्वल इंपॉर्टेंस टू ऑल फोर हार्श करो मॉडरेट करो या सॉफ्ट करो जो भी आपका बिहेवियर आप करते रहो बट हमारा अटेंशन हमारा स्माइल हमारा आई कॉन्टेक्ट सबके साथ बराबर क्यों है If you are doing that thing, you are getting full marks there. Because that is the point they are checking. Actually, you harsh or soft नहीं है. ठीक है ना? Anxiety आ जाता है मन पे ना. कि अगर मैं मेरा weakness बताया,
अच्छा दूसरे के लिए जॉब ना हाथ से निकल जाए। मैं अगर सामने से मेरा वीकनेस ही बताया ना तो हो सकता है कि उसी लिए मेरा जॉब निकल जाए, तो उसलिए हम लोग टेंशन पे आ जाते कि क्या बताऊं, ये बताएगा तो क्या होगा, वो बताएगा तो क्या, कौन सा वीकनेस को बताऊं कौन सा को नहीं बताऊं, ये दुविधा में हम लोग आ जाते हैं और हम लोग अल्टीमेटली प्रॉपरली कुछ नहीं बताते, कन्फ्यूज हो जाता है उस टाइम। एंड दे वॉन्टेड टू सी ओनली दैट थिंग, रियली तुम्हारा वीकनेस के लिए किसी को कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। लोग तुम्हारा ये ऑकवर्ड सिचुएशन में लाइक बाउंसर, क्रिकेट में जैसे होता है ना फटक से बाउंसर लगा के तुमने कैसे करते, तो उस टाइम पे हम लोगों को कोई वीकनेस बताना, ऐसा तो नहीं बता सकते सर मेरा कोई वीकनेस नहीं है, ऐसा भी बता नहीं सकते। दूसरा सर मेरा वीकनेस मैं नहीं जानता हूँ, ये भी नहीं बता सकते, अगर खुद का वीकनेस तो जानना चाहिए है कि नहीं, तो बताना तो कुछ पड़ेगा लेकिन ऐसा करके बताना है कि जो चीज इनडायरेक्टली तुम्हारा आप बोलिए कि मैं वहां तक ग्रो कर सकता हूँ आपके कंपनी में, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो वो खुद ही आंसर दे देते कि मुझे कहाँ होना चाहिए 5 साल बाद। जब क्रिकेट में एक बॉलिंग होता है सेम बॉल पे किसी ने डिफेंस करता है, किसी ने छोड़ देता है विकेट कीपर के पास जाने के लिए, किसी ने घुमा के छक्का लगाते हैं, किसी ने मार के कैच आउट हो जाता है, इट इज अल्टीमेटली एवरी पर्सन विल प्ले द सेम बॉल इन अ डिफरेंट वे। जैसे तुमने बताया कि मैं दूसरे ढंग से खेलना चाहता हूँ, राइट, एवरीबॉडी विल प्ले इन अ डिफरेंट वे ओनली, लेकिन देखना है कि मैं उसमें रन कर पाया या नहीं कर पाया। मैं अगर आउट हो गया तो देन यू शुड नॉट बी, अगर उसमें रन हुआ तो ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन है कि 5 साल में मैं कहाँ देखना चाहता हूँ, वेरी सिंपल एंड स्ट्रेटेजिक थिंग्स क्या है कि सर मैं जब तक कंपनी में कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, तो वर्ड कंट्रीब्यूट मीन्स कंपनी जो चाहता है मैं वो कर रहा हूँ, एंड माई कंट्रीब्यूशन इज अप्रिशिएटेड बाई द कंपनी, मेरा साइड से मैं कंपनी में कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ और कंपनी की साइड से मेरा काम अप्रिशिएटेड हो रहा है, तब तक ठीक है, दोनों साइड ठीक है। अभी एग्जैक्टली क्या कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ दैट कंपनी नोस, क्या क्या काम आएगा क्या नहीं आएगा कैसे अप्रिसिएशन देगा, बट इन जनरल मेरा जो काम है वो कंपनी में कंट्रीब्यूशन के हिसाब से जा रहा है और उसका अप्रिसिएशन भी हो रहा है, तब तक सब ठीक है। एंड मैं क्या बता सकता हूँ कि मैं सपोज डिजाइन डिपार्टमेंट में डिजाइनिंग में 5 साल में आई वांट टू बी द बेस्ट डिजाइन इंजीनियर इन दिस कंपनी। रैंक की बात नहीं कर रहा हूँ, मैनेजर बनना चाहता हूँ जनरल मैनेजर बनना चाहता हूँ वो सब ठीक है, काम के हिसाब से आई वांट टू बी द बेस्ट डिजाइन इंजीनियर इन दिस कंपनी फॉर 5 ईयर्स, ये मेरा है। 5 साल में वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में जहां पे मैं जॉब में आ रहा हूँ उसमें मैं बेस्ट एम्प्लॉय बनना चाहता हूँ, फिनिश, कोई इशू नहीं है। रैंक सैलरी वो तो सेपरेट पार्ट, बट एज ए एम्प्लॉय वैल्यू ऑफ द एम्प्लॉय अगर पकड़ लूँ तो मेरे को सबने बोले हाई इज द बेस्ट एम्प्लॉय ये डिपार्टमेंट, वो पिक्चर मैं खड़ा करना चाहता हूँ। वेरी सेफ आंसर एंड नॉन पॉलिटिकल आंसर, इधर उधर तुमको घुमा नहीं सकता। व्हाट आर योर हॉबीज एंड इंटरेस्ट्स, पहले से ही प्लान करके रखो कि इस क्वेश्चन से अगर आता है तो मैं क्या बताऊं, उस टाइम पे फॉर्मल करने का कुछ नहीं, इट इज ए नोन क्वेश्चन, एंड वो हॉबी एंड जो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होना चाहिए। अगर आपने बताया कि आई लाइक क्रिकेट, इंडिया में तो ऑलमोस्ट 70 करोड़ क्रिकेट को लाइक करता है, वेयर यू आर मेकिंग द डिफरेंस, क्रिकेट म्यूजिक वो भी सुनने का सभी का ही है, फर्क क्या पड़ेगा। हाँ म्यूजिक अगर कुछ प्ले करने का है तो दैट इज अ डिफरेंट थिंग, कि मैं गिटार प्ले करता हूँ, प्लेइंग इज अ डिफरेंट थिंग अगर है तो, लेकिन सिर्फ म्यूजिक सुनता हूँ ये कोई हॉबी नहीं हुआ, जहां पे तुमने वैल्यू ऐड हो रहा है तुम्हारा कैरेक्टर। क्रिकेट गुड इफ यू आर प्लेयर, तो वॉचिंग ओनली यूजलेस। तो ऐसा कुछ अपने कैरेक्टर के साथ अटैच करके रखो जो अगर मौका दिया गया वहां पे मैं बोला उसमें समथिंग डिफरेंस यू कैन क्रिएट। न्यूज़पेपर रीडिंग बोल सकते हैं क्या? बोल सकते हो, बट ज्यादा वैल्यू नहीं कैरी करेगा। रीजन इज दैट न्यूज़पेपर भी ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से मैक्सिमम लोग ही पढ़ते हैं। व्हाट इज द स्पेशलिटी इन दैट, समथिंग स्पेशलाइज्ड यू हैव टू टेल। हो सकता है कि आपको अच्छा पेंटिंग का है, म्यूजिक आप गाना गा लेते हो अच्छे से, हो सकता है कि आपको पब्लिक स्पीकिंग बहुत अच्छा है,
आपने कोई एनजीओ के साथ काम करते हो, कोई पर्टिकुलर स्पोर्ट्स आप खेलते हो, ऐसा कुछ भी हो सकता है जो समथिंग डिफरेंट हो जाए। और अगर ऐसा कोई भी टॉपिक आपके हाथ पे नहीं है तो अभी से कर लो ना, एक फोटोग्राफी, बर्ड वॉचिंग, कितना कितना सब्जेक्ट है, पोल्यूशन कंट्रोल। आज की तारीख में यंग बॉयज, वी आर, इफ यू से ये सर हमारा थोड़ा सा हॉबी है, ये पोल्यूशन कंट्रोल के ऊपर काम करें, वाटर सेविंग के ऊपर काम करना, समथिंग डिफरेंट एंड रिलेवेंट फॉर नाउडेज सिचुएशन एज ए सेंसिबल सिटीजन। ऐसा कुछ कर लो ना, क्या प्रॉब्लम है। हाउ मच सैलरी विल यू एक्सपेक्ट फ्रॉम योर फर्स्ट जॉब, ये क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। वहां पे हुआ था ना, चलो भाई सैलरी डिस्कस कर लेते हैं, कौन सा मूवी था, राजीव। तो सैलरी जब आएगा पॉइंट, व्हाट यू शुड टेल, अगर सिलेक्शन हो गया, चलो मोर ऑर लेस भाई, चलो हाउ मच यू आर एक्सपेक्टिंग, कितना बोलोगे। हाउ मच यू आर एक्सपेक्टिंग, दैट इज अ क्वेश्चन। And you will not get 20-30 minutes time. Immediately you have to say something. So 10,000, 20,000, 25,000, 5,000. Kitna bolo? Salary ko iti na yani mane importance na hi diye. What you will say? The question is already placed to you. How much salary you are getting? Salary is not a. So question is clear, and see our condition of answering. Fortunately, this is not the interview board, but if it is asked in the interview board, we will do the same thing. So that's why get prepared. First thing, we will never say any figure because we don't know the real market. Agar aapne pakad liya, 13,000. Ho sakta hai ki this company is having budget for 20,000 for fresher. I don't know na, different companies having different budgets. So agar 20,000 uska budget hai, jo log dega youngers, so why I should sell myself at 10,000? Or maybe this company is having a budget of only 5,000 rupees. मैं जब 10,000 बता ही दिया तो शायद उसके लिए मैं आउट हो जाऊंगा, क्योंकि 5,000 में भी करने वाला इंडिया में मिल ही जाएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसमें कोई भी फिगर अगर हम लोग सामने से बता दिया तो आई विल बी इन अ डीप ट्रबल। तो कोई फिगर नहीं बताने, क्या करना है पूरा ये सेशन में आपको पैकेज, ये वर्ड यूज करना, पैकेज। ऑलवेज यू हैव टू यूज दिस वर्ड कि सर मैं तो पूरा पैकेज का देख रहा हूँ। सर सैलरी इज ए पार्ट ऑफ द पैकेज। हो सकता है कि सैलरी कम है लेकिन उस कंपनी में ट्रेनिंग फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा है। आई एम यंगस्टर, मेरे को अभी आगे का 2-3 साल में जितना नया नया ट्रेनिंग्स मिलेगा वो मेरा कैरियर में वैल्यू एड करेगा। तो इवन सैलरी सपोज इज लेस बट ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटीज मोर, तो क्या पैकेज कैसा बन गया, डिफरेंट हो गया ना। दूसरा, हो सकता है कि मेरा आज की सैलरी थोड़ा सा कम है लेकिन प्रमोशन थिंग्स इन दिस कंपनी इज मच बेटर, कि 2-3-4 साल में शायद जो लोग आज यहाँ पे स्टार्ट कर रहा है, मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ, बट मेरा प्रमोशन की स्किल जैसे बढ़ेगा और इन लोगों को धीरे धीरे बढ़ेगा, तो मैं 5 साल के बाद इसके ऊपर चला जाऊँगा बिकॉज ऑफ दैट कंपनीज नेचर ऑफ बिजनेस, तो मेरा पैकेज डिफरेंट हो गया। तीसरा, हो सकता है कि ये कंपनी में सैलरी कम है लेकिन ट्रेनिंग जो होता है वो जर्मनी में होता है। ये कंपनी में आज सैलरी हाई है, ट्रेनिंग कहाँ पे होता है, काशीपुर, तो कौन सा हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो गया, जर्मनी, काशीपुर और जर्मनी। 6 महीने जर्मनी जाके वहां पे रहने का सब कंपनी के एक्सपेंसेस में ट्रेनिंग होगा, और एक है क्या काशीपुर में जो रेलवे का यार्ड है ना, सीमेंट की गोडाउन जो है उसकी बाजू में। लेकिन यहाँ पे सैलरी कितना है, 5,000 रुपया, और यहाँ पे 15,000 रुपया। तो ऑलवेज यू टेल एज ए पैकेज कि सर मैं तो पूरा पैकेज की देख रहा हूँ, सैलरी एक पार्ट तो है सर, वो तो ठीक है, लेकिन मेरे को अपना ट्रेनिंग की फैसिलिटीज, अपना फ्यूचर ग्रोथ की फैसिलिटीज, ये वो सब मिला के मैं देख रहा हूँ। तो आप किसी हालत पे फिगर नहीं बता रहे, लेट देम से द फिगर कि चलो भाई हमारा तो कंपनी में 15,000 रुपया हम लोग फिक्स किया है, तो इज इट ओके फॉर यू, तो तुमको पता चला ना क्या फिगर है, वो साइड से आया।
आप खुद नहीं बता रहे हो, आप ऑलवेज पैकेज पैकेज करके और पैकेज के साथ और भी कुछ मसाला डालो। मैं जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ कि फॉरेन ट्रेनिंग हो सकता है, प्रोमोशन हायरार्की हो सकता है, ग्रुप कैसा है, कंपनी के बिजनेस कैसा। अच्छा फॉर एग्जांपल एक छोटा सा कंपनी जहाँ पे 5-10 लोग काम करता है, वहां पे तुमको 20,000 रुपीज सैलरी दे रहा है आज की तारीख में, लेकिन पता नहीं कि 2 महीने के बाद भी वो नौकरी रहेगा, कंपनी रहेगा नहीं रहेगा, छोटा सा। दूसरा टाटा स्टील मैनेजमेंट ट्रेनिंग ले रहा है, बट नॉट 20,000, 15,000 रुपीज, बट वो टाटा स्टील। किसी ने अगर पूछा भाई तुम कहां पे नौकरी करते हो, टाटा स्टील में, बता पाऊंगा ना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पेक्ट। अच्छा तुम टाटा स्टील में काम करते हो, इंडियन ऑयल में काम करते हो, सो कंपनी नेम इट इज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ माई पैकेज, नॉट ओनली माई सैलरी। तो ये ऐसा सोच के पैकेज वर्ड यूज करना और ऐसा ऐसा मसाला डाल के बात करना, उसमें डेफिनेटली सर सीटीसी इज ए पार्ट, एंड आई बिलीव यू आर ऑल देयर सीनियर्स विद इन द कंपनीज रूल्स एंड रेगुलेशंस व्हाट एवर इज देयर यू विल गिव मी, बट आई विल नॉट लुक ओनली इन टू द सीटीसी, नॉट ओनली द सैलरी, आई विल सी द टोटल पैकेज। हाँ अभी ये क्वेश्चन अगर आ जाता है कि चलो भाई अभी तो आप लोग फ्रेशर हो, बहुत इंटरव्यूज दे रहे हो, आज तो मैं आपको ले लिया 15,000 रुपया करके दे रहा हूँ, लेकिन 3 महीने के बाद आपको दूसरा एक मिल गया 18,000 रुपया दे रहा है, तो आप क्या करोगे? आज 15,000 मैं तुमको दे रहा हूँ ना, लेकिन आप तो बहुत जगह में इंटरव्यू दे रहे हो, 3 महीने के बाद और एक मिल गया 18,000, तुम क्या करोगे? अगेन यू हैव टू से समथिंग एट दैट टाइम, वी कैनॉट जस्ट लुक लाइक दिस, वो बताना पड़ेगा कि हाँ सर यहीं पे मैं कंटिन्यू करूंगा और मैं सर ये छोड़ के मैं वहां पे चले जाऊंगा, वट एवर यू से अगेन यू हैव टू जस्टिफाई। अगर आपने बोला कि सर मैं तो यहीं पे रह जाऊंगा, ठीक है 18,000 मिल रहा है, फिर भी तुम 15,000 में रह जाओगे, वाई सर अपॉर्चुनिटी वैसी कम है चाइना, बट यू हैव टू एक्सप्लेन एंड जस्टिफाई। और अगर आपने बताया कि सर 18,000 मिल रहा है सर नेचुरली मैं तो वहां पे ही जाऊंगा, तो फिर तुम्हारे पीछे मैं 15,000 करके अभी एक्सपेंड क्यों करूं 2-3 महीने का फालतू का, तो फिर अभी आउट। मैं अगर बोला जस्टिफाई नहीं कर पाया तो प्रॉब्लम, सो यू हैव टू अगेन टेल कि सर दैट इज ओनली द सैलरी पार्ट। क्वेश्चन इज जस्ट लाइक द प्रीवियस वन, आई एम लुकिंग आफ्टर द पैकेज, सर वहां पे 18,000 देगा दैट इज राइट, बट बाकी चीज अगर मैं बोला कि मैं यहीं पे रहूंगा तो वो पैकेज में घूम के आना है सर, यहाँ पे ट्रेनिंग फैसिलिटी सर बहुत ज्यादा है, यहाँ पे टीम सर बहुत ज्यादा है सर, यहाँ पे ये टाटा स्टील है सर, वो तो एक कंपनी है छोटा सा, जो भी है तो पहले से ही ये सेट करके जाना, दिस इज द एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, और उसका आंसर भी एकदम रेडी रहना चाहिए, उस टाइम पे फंबल करने का नहीं कि अगर मैं जानता ही हूं कि मैं जहां पे जा रहा हूं वहां पे सैलरी का ऐसा क्वेश्चन आएगा तो मैं यही बताता हूं। इफ यू विन ए रुपीज 1 crore लॉटरी तो क्या करोगे? जॉब करोगे 15,000 रुपया का? नहीं करोगे? अगेन आंसर घुमा के वहीं पे आएगा कि सर 1 crore मिल गया दैट इज ओनली द मॉनेटरी पार्ट, उसमें से थोड़ी मेरा ट्रेनिंग की कुछ हो रहा है, मेरा जो मकसद है लाइफ का कुछ करने का वो तो नहीं हो रहा है, पैसा आ गया ठीक है, सो आई एम लुकिंग आफ्टर द पैकेज, पैसा आ गया पैसा रहेगा, पैसे की जगह में मैं अपना जैसा काम करना है वही करूँगा। तो तुमको घुमा फिरा के ऐसा टेस्टिंग के क्वेश्चन आते रहेंगे, जैसे कोई भी बैट्समैन को ना एक के बाद एक बॉल फेंका जाता है ऑफ स्पिन लेग स्पिन पे, फास्ट बॉलिंग बाउंसर्स और क्या भी चल रहा है यार, तुमको ऐसा दिया जाएगा बिकॉज दे वांट टू टेस्ट सो मेनी पैरामीटर्स विद इन योर सेल्फ, और ये सब क्वेश्चन से क्लू निकल के आए। फर्स्ट जॉब में ये क्वेश्चन नहीं है, लेकिन सेकेंड थर्ड फोर्थ जॉब में एक क्वेश्चन आएगा, वाई आर यू लिविंग योर करेंट जॉब, क्या प्रॉब्लम है? एंड 90% केसेस में हमारा जो एक्सपीरियंस है, लोग जो कंपनी में नौकरी कर रहा है उसका या अपने बॉस का नेगेटिव्स कहते हैं, एंड द मोमेंट यू से दैट थिंग यू आर आउट। सर मेरा कंपनी में सर ये प्रॉब्लम है, सर मेरे कंपनी में प्रेजेंट टाइम भी सर नहीं देता है, सर मेरा बॉस सर इतना खराब है, ये करता है वो करता है, द मोमेंट यू हैव स्टेड यू आर आउट ऑफ द इंटरव्यू, नॉट नथिंग एल्स विल बी डिस्कस्ड। रीजन क्या है?
परफेक्ट कि आज तुम यहाँ पे ज्वाइन भी नहीं किया, अभी भी तुमको तनख्वाह वहां से मिल रहा है और तुम बाहर में आके नेगेटिव बोल रहे हो, तो हमारे पास भी आओगे वही बाहर में जाके करोगे, तो हु वांट्स दैट काइंड ऑफ पर्सन। तो नेवर नेवर, जितना ही प्रॉब्लम हो प्रेजेंट ऑर्गेनाइजेशन में, यू शुड नेवर से आई थिंक। और तुम्हारा पर्सनल प्रॉब्लम्स को देखने के लिए किसी ने नौकरी खोल के बैठा नहीं है, सबने देख रहा है कि अपने काम से ये कैंडिडेट आके फिलअप होगा कि नहीं प्रॉपरली, तुमको उस एंगल से ही बताना है कि सर मेरा जो प्रेजेंट कंपनी है वहां पे परफेक्टली एवरीथिंग इज ऑल राइट, सर मेरा बॉस जो है तो लाइक ए गॉडफादर, ऐसे ही बताना है, सर मेरा जो बॉस है इट इज लाइक गॉडफादर, वेदर आई एम वर्किंग देयर और टुमारो आई डोंट वर्क देयर आई विल हैव वेरी गुड टच विद देम, दैट इज नॉट इशू, बट मेरा जो ऑब्जेक्टिव है कैरियर का वो वहां पे पूरा फुलफिल नहीं हो रहा है बिकॉज देयर लाइन ऑफ बिजनेस, मेरा पर्सनल कैरियर प्लानिंग थोड़ा सा डिफरेंस हो रहा है, तो मेरे को लग रहा है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन में मेरा जो करियर ऑब्जेक्टिव है वो बेटर फिट कर सकते, दैट इज द रीजन आई एम ट्राइंग टू, अदरवाइज परफेक्ट, मेरा पुराना कंपनी तो सर लाइक हेवन एंड बॉस इज लाइक गॉड। अगर आज तुम ये बोल रहे हो दैट मीन्स कल तुम भी बाहर जाओगे तो इस बॉस का इस कंपनी का ऐसे ही बताओ, दैट पीपल वॉन्ट्स लाइक दैट, थोड़ा सा टैक्टफुली करना पड़ता है, ठीक है ना। 10 कंपनी है मार्केट पे, आप हमारे कंपनी में क्यों नौकरी जाने के लिए तैयार, उसी लिए क्या बताया था, एकदम पहले बिफोर गोइंग टू द इंटरव्यू प्लेस यू स्टडी दैट कंपनीज बिजनेस एंड ऑल दिस, कीप योर आंसर रेडी, ये क्वेश्चन अगर आए तो उस कंपनी की जो बिजनेस है नेचर ऑफ बिजनेस है उसको मैं कैसे जस्टिफाई करूं कि सर उसमें तो मेरा दिया है। एग्जाम्पल दे रहा हूं, हमारे ही कंपनी में लास्ट ईयर एक लड़का जॉब करता था हमारे लोकलिटीज का, उसको ऑलमोस्ट 28 एज तक कोई जॉब नहीं मिला, नॉर्मल बीकॉम था, ऑर्डिनरी बीकॉम, कोई भी जॉब नहीं मिला, एकदम बैठे ही, एक जमाने में मेरा वो स्टूडेंट भी था, तो मेरे को आके बोला कि सर आपने जब ऑफिस स्टार्ट किया है मेरे को रख लो, मैं तो कोई काम ही नहीं है, घर पे बैठे रहते हो मेरे को बोर लगता है, बाकी लोग कुछ ना कुछ तो कर ही रहा है, मैं बोला देख मैं तो ज्यादा पैसे वैसे नहीं देख सकता हूँ, बोला ठीक है मैं तो ऐसे घर पे बैठे ही हूं ना, मेरा तो आने जाने का भी नहीं है, 5-7 बिल्डिंग इधर उधर है, बोला मैं आ जाऊंगा कुछ ना कुछ तो करता रहूंगा, मैं ठीक है आ गया, हमारे साथ तो डिफरेंट डिफरेंट जगह में जाना चालू कर दिया, ऐसे उसका भी थोड़ा बहुत ट्रेनिंग ऑटोमेटिक हो गया, अभी ऑलमोस्ट 8-9 मंथ्स काम करने के बाद उसको सुश्रुत हॉस्पिटल में एक अकाउंटेंट की इंटरव्यू फाइनली मिला है, सीरियस इंटरव्यू, तो मेरे को बोल के ही गया कि मैं जा रहा हूँ, मैं जाओ ऐसे ऐसे कर, मैं ऐसे ऐसे मतलब जैसे तुम लोगों को बता रहा हूँ, और उस भी तो इवनिंग में आके मेरे को बोल रहा है सुश्रुत हॉस्पिटल में उसको फॉर्मली ना इंटरव्यू देकर जॉब मिला, मैं बोला ग्रेट गुड न्यूज, लेकिन उसके बाद जो मजा की जो बात बोल रहा है कि दादा मैं झूठ इतना अच्छी तरीके से वहां पे बताया कि पहले मैं बता नहीं सकता था, आपके साथ रह के ना 8 महीने अभी मैं बता, मैं ऐसा मत बताओ तो मैं मतलब किया क्या, मतलब मेरे को वो लोग पूछ रहा है इंटरव्यू बोर्ड कि व्हाई यू आर इंटरेस्टेड फॉर दिस जॉब, स्पेशली वो जब बताया कि मैं अभी यहाँ पे काम कर रहा हूँ, मेरा घर से 4-5 घर दूर पे ही है, जान पहचान वाला, बचपन से हम लोग एक साथ में है, तो बोला आपका तो कोई खर्चा ही नहीं है लेकिन आपको वहां से भी सॉल्ट लेकर रोज आना है कि यू आर डूइंग दिस थिंग एंड वी आर नॉट गोइंग टू गिव यू टू मच सैलरी हाइक ऑल्सो, मेरे पास वो जो उसका मिलता था उसमें से 2,000 रुपया एक्स्ट्रा देगा, लेकिन 2,000 में तो जाना आना टिफिन ये वो तो ऑलमोस्ट सेम, पर फिर क्यों आप हमारे यहाँ पे आएगा, तो उस टाइम पे इतना अच्छा झूठ बता दिया ना, मैंने बोला क्या बताया, बोला मैंने उसको बताया कि देखिए सर हमको बचपन से डॉक्टर बनने का बहुत इच्छा था, शौक था, लेकिन मैं तो पढ़ाई में उतना अच्छा नहीं था, फाइनली साइंस भी नहीं मिला, कॉमर्स पढ़ा, उसमें भी ऑर्डिनरी बीकॉम हुआ है, तो इधर उधर कुछ तो होगा नहीं, जिंदगी में मैं समझ गया कि मैं तो और डॉक्टर नहीं बन सकता हूँ, जो पब्लिक को हेल्प करने का ये वो मेरा जो मन पे था वो तो हुआ नहीं, तो अभी जब ये जॉब की इंटरव्यू की आया तब मैं देखा कि ठीक है डॉक्टर तो नहीं बन पाऊंगा लेकिन अगर हॉस्पिटल पे आके हॉस्पिटल की जॉब में हो सकता हूँ अटैच, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैं कोई पब्लिक को ही तो हेल्प कर सकता हूँ, एंड दैट इज द रीजन सर
वो पैसे का इसका उसका घर का नजदीक का ये वो सब मैं साइड कर रहा हूँ, अगर ये जॉब मिले तो मैं ज्ञान लगा दूंगा, फिर उसके बाद उसको फाइनल हो गया। बट क्वेश्चन इज दैट हाउ ही फिट्स इन टू दैट, वो जो झूठो बताया वहां पर मेरा क्वेश्चन है कि एम्प्लॉयर इज ऑलवेज इंटरेस्टेड टू सी हिज एंगल। वो वहां को लगा दिया कि मेरे को डॉक्टर बनना था, ये करना नहीं हुआ, लेकिन आई वॉन्ट टू हेल्प द पीपल, बट दिस इज दिस जॉब विल गिव मी दैट अपॉर्चुनिटी, दैट इज द रीजन सर आई एम कन्विंसिंग एम सर फैंटास्टिक। मैं बोला फर्स्ट क्लास तेरा ट्रेनिंग कंप्लीट। सेम थिंग व्हाट एवर ऑर्गेनाइजेशन यू आर गोइंग, थोड़ा सा पहले स्टडी करो उसका फंक्शंस क्या है, बिजनेस का नेचर क्या है, एंड आपको अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो आप कैसे जस्टिफाई करोगे कि यस बिकॉज ऑफ दिस रीजन ओनली आई एम इंटरेस्टेड फॉर दिस जॉब, एंड दैट रीजन शुड बी फ्रॉम द एम्प्लॉयर पॉइंट, हमारे एम्प्लॉयर पॉइंट, सर मेरा तो हाथ में कोई जॉब नहीं है सर, उसीलिए मेरे को चाहिए, वो रोना धोना से कोई फायदा नहीं। आई एम समटाइम्स इम्पेशेंट, इम्पेशेंट इज ए काइंड ऑफ ए टुमारा वीकनेस राइट, बट कब आई एम समटाइम्स इम्पेशेंट एंड डू नॉट डू टू मच वर्क माई सेल्फ वेन वी आर वर्किंग अगेंस्ट टाइट डेडलाइंस। मतलब कोई एक डेडलाइंस है टाइट, हम लोग 10 बंदे मिल के एक काम कर रहे हैं, तो उस टाइम पे नॉर्मली मेरे को बाकी लोगों के ऊपर भरोसा रखना चाहिए, मेरा टीम मेंबर्स वो लोग भी टाइम में सब कर देगा, सब ठीक हो जाएगा, लेकिन समटाइम्स मेरा ये वीकनेस मैं मानता हूँ कि मैं वो पूरा भरोसा करके बैठ के नहीं रखे, मैं ओवर टाइम करके ना वो काम कर लेते हैं। अल्टीमेटली क्या बोला तुमने, यू आर हैविंग ए सेंस ऑफ मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी, दूसरों का भी काम तुमने करके वो डेडलाइन जो है टोटल टास्क की उसको करने का तुम केयर करते हो, सो दैट मीन्स यू आर सेइंग समथिंग नेगेटिव बट विद ए फ्लेयर ऑफ, सो ऐसा करके बताने जैसे एग्जाम्पल ओनली, आपके हिसाब से कर लो, एक दो पॉइंट ऐसे ही बना के रखो, जो अगर ये बॉल किया तुमने ऐसे ही बैटिंग करना, हर पर्सन अपना अपना सेटिंग करके रखना, यहाँ पे जो मैं लिखा है जस्ट सम एग्जांपल्स, नेगेटिव सी बताऊंगा बट उसको कवर करेंगे विद ए पॉजिटिव। सर पेन फाइटिंग के लिए, हाँ एक हो गया, 10 चाहिए बाल को जाने के लिए, दो करेक्ट यू आर राइट, 3 चाहिए, दो हुआ, दो हुआ। सर नेल वाइटिंग करते हैं तो पेंसिल वाइटिंग कर सकते हैं, हो सकता है, उस 3 हो गया, इनोवेटिव क्वेश्चन से थे और वो बोला पेंसिल बाइटिंग हो सकता है, बाल को बनाने के लिए हो सकता है, ड्राइंग हो सकता है, चार और 10 चाहिए सर, उसके पीछे इरेजर रहता है तो इरेजर का भी यूज कर सकते हैं, हो सकता है 5 हुआ, और मतलब जो मेन काम है पेंसिल से हम लिखते हैं ना वो छोड़ के और कौन सी 10 शेडिंग कर सकते हैं, और बताओ 10 चाहिए। वाई दिस क्वेश्चन, दे वॉन्ट टू सी योर इमेजिनेशन, तुम सोच के इमीडिएटली क्या इमेजिन कर सकते एक पेंसिल से, हो सकता है, अरे हो सकता है, सही इज राइट, सिमरन इज राइट, बिकॉज यहाँ पे जो बोल रहा है 10 जो पॉइंट्स दैट इज जस्ट टू चेक योर इमेजिनेशन, कि राइटिंग तो सबको पता है, ऑब्वियसली व्हाई नॉट, किसी को पनिशमेंट देने के लिए टीचर्स लोग करते हैं, दैट इज ऑल्सो नोन एप्लीकेशन, करेक्ट, सो समटाइम्स दे कैन गिव यू दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन, जस्ट दे आर चेकिंग हाउ क्विकली यू कैन इमेजिन समथिंग न्यू, दैट इज योर इंटरनल क्वालिटी टेस्टिंग, मे बी आई हैव थॉट दिस थिंग, यू कैन एड और डिलीट और एनीथिंग, देयर इज नो राइट और रॉन्ग, दे जस्ट वांट टू चेक योर क्विक इमेजिनेशन पावर कैसा है अंदर, कार्ल योर हेयर समबडी टोल्ड, तुमने बताया था, मैं भी ये सोचा था, हो सकता है, तो बी रेडी, ऐसा कुछ भी सिचुएशन इंटरव्यू मोड में हो सकता है। सबने नॉर्मल ट्रैक पे रखोगे या किसी अल्टरनेट ट्रैक पे रखेंगे, एक एक बच्चा मतलब बच्चे को हटाने, अभी क्वेश्चन देखो सबका अपना अपना लॉजिक है, डिसीजन आपने ले लिया क्योंकि इमीडिएटली करना है,
Now the issue will come, they will tell you to justify that decision. जैसे आपकी decision एक हुआ, they will tell you, counter questions आएगा, और उस time पे अगर आपने उसमें एकदम हट के उसको justify कर सकते हो, it's fine. लेकिन उस moment पे अगर on the discussion, अगर आपने हिल गया कि ना सर हाँ बात सही है आपका, बल्कि उधर भी चला गया, तो आपके decision making power is you. जैसे तुमने बता रहे हो कि मैं side track पे देखूँ. Now, अगर मैं काउंटर क्वेश्चन करूं एज इंटरव्यूअर कि चलो साइड वाला ट्रैक जो है वो तो एबंडन ट्रैक है, वो पता नहीं कि वो ट्रैक कितना स्ट्रांग है नहीं है, अभी तो गाड़ी उतना नहीं उसमें जाता है, और राजधानी एक्सप्रेस 120 किलोमीटर पर और फुल पिकअप पे आ रहा है, वहां पे जाके डिरेल्ड हो गया तो फाइन. स्टिल नाउ सेकंड क्वेश्चन, जो 7-8 बच्चा खेल रहा है दे आर नॉट डूइंग द राइट थिंग. मेन एक्टिव ट्रैक पे खेलना नहीं चाहिए बैठ के. जो बच्चा इस ट्रैक पे खेल रहा है ही इज डूइंग द राइट थिंग, कि ये ट्रैक पे कोई ट्रेन नहीं चलता है, अबंडेंट ट्रैक है, तो उन्होंने तो सही जगह, तो जो बच्चा सही है उसको बलिदान चढ़ाना सही है. To save 8 gadhas, should you sacrifice one person who is basically having no fault? Decision making is a logic, right? Nobody is right or wrong. Question is that tumko tumhara point us time pe aisa counter question ke samne justify karna padega. Sir, wohi shaad chun. This is not that particular case. I am not taking the interview for. I am giving the situation. Ki jo bhi tumne point bataya, us moment pe jaise maine counter questions kiya, aisa counter questions bhi aayega. And you have to justify. If you can justify, fine. But if you cannot and shift ho gaya, to tumhare liye problem. तो जो भी पॉइंट्स हम डिसीजन ले रहा है हमको उसमें जस्टिफाई करना है और उसमें स्टेबली रखना है. मैं अगर हिल गया तो प्रॉब्लम. बीन योर ग्रेटेस्ट फेलियर्स, अगर ऐसे बाउंसर क्वेश्चंस ठोक दिया तो आपकी लाइफ में आज तक की ग्रेटेस्ट फेलियर क्या है. नॉर्मली हम लोग उसको छुपा के रखते हैं, फेलियर की बात करना चाहिए, लेकिन ऐसे अगर डायरेक्ट क्वेश्चन ही आ गया तो फेलियर बताना ही पड़ेगा ना. लेकिन हमने क्या सोच के रखा है कुछ उस टाइम पे क्या बता सकता हूँ, सोच के रखो अपनी अपनी लाइफ में. लेकिन सिर्फ फेलियर बोल के रूप नहीं है. सर मैं क्लास 10 में फेल किया, ठीक है, एक्सेप्ट, बट देन सर वहां से मेरे को ये लर्न है और उसको मैं आगे का लाइफ में ना ऐसा मेरा डेवलपमेंट के लिए मैं काम करूँगा. एक गलती करना कोई गलती नहीं है लाइफ में, लेकिन उसमें से मैं सीखा क्या वो उसमें मैं पॉजिटिव टोन पे ही छोड़ रहा था. तो उसमें मेरा गलती हुआ था, मैं थोड़ा सा इधर उधर कर रहा था, नेशा कर रहा था, ये कर रहा था, वो कर दारू पी रहा था, सब ठीक है, फेल कर गया था, दैट इज माय ग्रेटेस्ट फेलियर. बट मैं वहीं पे रुक नहीं गया, स्टेटमेंट और आगे जाएगा कि सर वहां से मेरा ये लर्निंग हुआ और मैं वहां से ये डेवलपमेंट मेरा कैरेक्टर में चेंज लाया और आगे से मैं ये बेटर. तो क्या हुआ, तुमने तो नेगेटिव तो बताया, क्वेश्चन जब दिया है तो बोलना ही पड़ेगा. ऐसा कोई बंदा बोल ही नहीं सकता कि मेरा लाइफ में एक भी फेल्यूर नहीं. कुछ एक डिसाइड कर लो पहले से ही कि मेरे को अगर ये क्वेश्चन किया तो मैं यही आंसर दूंगा, यहां से पॉजिटिव फिर मैं ऐसा करके वहां पे छोड़ूंगा, बस हो गया काम. उसके इन और कंपनी अभी तो मैं आपको फ्रेशर लूंगा, क्योंकि आपको तो कुछ काम आता नहीं है, आपको तो पहला 6 महीना लगेगा सीखने में, वो तो दैट इज माई इन्वेस्टमेंट. 15,000 रुपया करके दे रहा हूँ तो 16 to 15 90,000 रुपीज. आप कितने दिन यहाँ पे रहोगे, क्वेश्चन आ ही सकता है. आई एम स्पेंडिंग 90,000 रुपीज फॉर यू विदाउट एनीथिंग आई एम गेटिंग बिकॉज यू आर अ फ्रेशर, यू डोंट नो एनीथिंग. 6 महीने के बाद से तो थोड़ा थोड़ा आप काम करना चालू करोगे, तो फिर आप कितने दिन रहोगे हमारे यहाँ पे कैसे बताऊँ सर, 1 साल 2 साल 3 साल हम लोग नहीं बता सकते हैं. डोंट टेल एनी पर्टिकुलर टाइम और एनीथिंग, क्योंकि यू डोंट नो. क्या बताना है कि सर जब तक मैं फील करूंगा कि मैं कंपनी में कुछ कंट्रीब्यूट कर रहा हूं और मेरा कंट्रीब्यूशन एप्रिशिएटेड भी हो रहा है कंपनी की साइड से, तब तक ठीक है. कोई स्पेसिफिक 2 महीना 6 महीना 1 साल 2 साल की इशू नहीं है, जब तक मैं कंपनी में अच्छे से कंट्रीब्यूट कर पा रहा हूं कंपनी की फंक्शंस काम पे हमारे साइड से, वो ठीक है. और जब तक वो कंपनी के साइड से भी अप्रिशिएटेड हो रहा है, दैट मींस आई एम आल्सो डूइंग गुड एज पर मैनेजमेंट, तब तक तो मैं यही पे बहुत क्या.
बाकी जो रह गया सर वो सैलरी प्रमोशन रैंक तक वो तो सब आप लोग है, आप लोग देख लेंगे ठीक है ना। सेफ, व्हाट आर द थ्री थिंग्स दैट मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर यू इन ए जॉब? लर्निंग, ट्रेनिंग, डेवलपमेंट, नॉट मनी, नॉट डिजिग्नेशन। अगर मनी डिजिग्नेशन बोला तो नेगेटिव मार्क्स। सर सीखने का है सर, बच्चा हूँ अभी तो अभी आ ही रहा हूँ, सीखने का, ट्रेनिंग की क्या मौका मिलेगा और मेरा अपना सेल्फ डेवलपमेंट का क्या क्या होगा, दिस इज द मेन थिंग नाउ फॉर मी। आई एम अ क्रिश्चियन। पैसा वैसा हो तो सब साइड कभी बात नहीं करेंगे सर, ऐसे टाइप की वर्ड यूज करेंगे। कौन सी काम आपको करना है, आर यू क्लियर ऑन दिस? तो इफ आइदर दिस काइंड ऑफ टर्म्स आ जाता है जस्ट यार, यूएसपी मीन्स यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन। जैसे कोई भी प्रोडक्ट का होता है, जैसे पर्सन का भी होता है, वाई यू वाई नॉट अदर्स, तो सर मेरे पे ये स्पेशलिटी है, दैट इज माय यूनिक सेलिंग। की रिजल्ट एरिया मीन्स व्हेन यू आर इन टू जॉब योर परफॉर्मेंस विल बी इवेल्युएटेड ना आफ्टर सिक्स मंथ्स वन ईयर, तो कौन से पैरामीटर में तुम्हारा मेजरमेंट्स होगा? की रिजल्ट एरिया मेजर पॉइंट्स। तुमने बोला सर मैं इसमें कोशिश किया, उसमें कोशिश किया, ठीक है सब कुछ किया, लेकिन मेजरमेंट किस में होगा? तुम्हारा सेल्स टारगेट इतना है, तुम्हारा मैथ्स में 50 उठाना है, तो की रिजल्ट से। बाकी तुमने सर वो 22 साबुन का सर प्रोग्राम्स हुआ था उसमें सर मैं गाना गया था, ठीक है वो सब साइड की है, बट इज नॉट योर की रिजल्ट एरिया। की रिजल्ट एरिया मैथ्स में कितना, फिजिक्स में कितना, सोशोलॉजी में कितना, लाइक दिस काइंड ऑफ थिंग, दैट इज की रिजल्ट एरिया। दैट इज की रिजल्ट एरिया। बाकी भी साइड में बहुत सारा कुछ हम लोग करते हैं, ये ऑर्गेनाइज किया, वो ऑर्गेनाइज किया, ठीक है वो सब करो, बट वो सब की रिजल्ट्स का नहीं है। ये करके उसके फ्री टाइम पे तुम जो भी कुछ करो ठीक है, लेकिन वो करते कि मेन की रिजल्ट से भी अगर खराब हो गया तो गया। थोड़ा सा इंटरव्यू आगे जाए तो ऐसा क्वेश्चंस भी आ सकता है कि व्हाट इज योर प्रेफरेंस इन लाइफ, मनी और डिजिग्नेशन? Nothing is free. Neither money nor designation alone. Again, package. ये सब ट्रैप वाला क्वेश्चन है, मतलब तुमको फंसाने वाला क्वेश्चन है। तुम अगर उसमें आइदर मनी बोल दिया फिर काउंटर में फंसोगे, डिजिग्नेशन बता दिया फंसोगे। ऑलवेज ब्रिंग बैक इट टू द पैकेज, सब मिला के सर। एक्चुअली लिटरली वही है, हम लोग सिर्फ मनी और ये नहीं देखते, और इसके लिए भी रेडी रहो। लास्ट में नॉर्मली दिस क्वेश्चन विल बी गिवन टू यू कि डू यू हैव एनी क्वेश्चन, तुम्हारा इस साइड का क्वेश्चन हो गया, नॉर्मली दे विल गिव ए चांस टू यू। और उस टाइम पे बहुत सारा लोगों ने नहीं सर हमारा कोई क्वेश्चन, एक स्टैंड होता है, दूसरा ऐसा क्वेश्चन करता जिसका कोई मतलब ही नहीं है। तो यहाँ पे भी रेडी होके जाना है कि मेरे को अगर पूछा, गिवन ए चांस कि भाई है कोई क्वेश्चन है आपका, डेफिनेटली यू शुड आस्क वन क्वेश्चन। हमारा कोई क्वेश्चन नहीं है, ऐसा नहीं है। इन दिस कंपनी 2-3-4 सीनियर्स लोग लाइफ में फर्स्ट है मेरे सामने है, तो ऐसे कैसे हो सकते कि मेरे पास, यहाँ पे मेरा कैरियर की बात हो रहा है, मैं यहाँ पे घुसूंगा नहीं घुसूंगा कैरियर, तो मेरा कोई क्वेश्चन नहीं होगा, ऐसा थोड़ी हो सकता है। तो एक क्वेश्चन पहले से ही सेट करके जाना कि अगर मेरे को मौका दिया तो मैं करूंगा, लेकिन ऐसा क्वेश्चन मत करना जो क्लियरली इन देयर वेबसाइट का फर्स्ट 2-3 पेज पे लिखा है। दैट मीन्स अगर वो क्वेश्चन तुमने किया, इट इज क्लियर कि आपने कोई भी होमवर्क नहीं करके आया है। उसका अपना कंपनी का वेबसाइट का, हाँ एकदम ऐसा नहीं है कि बहुत डीप डाउन करके करके जाना है, ऐसा नहीं है, बट एटलीस्ट फर्स्ट 2-3-4 पेज जो ब्रॉडली आपने देखोगे उसके अंदर इसका आंसर नहीं होना चाहिए। दैट मीन्स तुमने क्या बताओगे, हाँ सर अगर आपने बोल रहा है तो अच्छा ही है, मैं एक्चुअली देखा सर आपका वेबसाइट में, मैं थोड़ा सा डांस में जा रहा था, लेकिन सर मेरे को ये पर्टिकुलर चीज़ वहाँ पर नज़र नहीं आया है, अगर आपने थोड़ा सा मेरे को जानकारी देंगे तो अच्छा रहेगा। और वेरी सेफ ट्रेडिंग के बारे में पूछना, क्योंकि नॉर्मली हर कंपनी का बिजनेस का, इसका उसका, कस्टमर का, ये सब डेटा फेटा रहता है, ट्रेनिंग फैसिलिटीज कितना है नॉर्मली नहीं रखा रहता वहाँ पे कुछ, तो वो बड़ी सेफ बेट है कि सर। और उसमें फिर क्या एम्फेसाइज हो रहा है कि यू आर मोर कंसर्न्ड अबाउट ट्रेनिंग एंड सेल्फ डेवलपमेंट, कि सर मैंने आपका वो वेबसाइट में देख रहा था तो मोर ऑर लेस तो अच्छा वेबसाइट है सर आपका, सब कुछ उसमें है, लेकिन मैं उसमें से ट्रेनिंग का आपका क्या कैसे कैसे अपॉर्चुनिटीज है फॉर द यंगस्टर्स लाइक अस,
वो नहीं देखा था, तो अगर आपने थोड़ा सा उस पर जानकारी दे दी तो अच्छा रहता। तो उसमें क्या एक ढील में दो पंछी मारने का बात होता है ना, वो हो जाएगा। क्या करना है, डूइंग डिटेल रिसर्च ऑन द एम्प्लॉयर बिफोर गोइंग, बिकॉज वो सीवी प्रिपेयर करने का टाइम भी लगेगा ना। एम्प्लॉयर करता क्या है, पोजीशन क्या है, ओपनिंग्स की रोल क्या है, उस देख के मैं सब कुछ किया। उसका बिजनेस एंड द जॉब रोल कंपनी का, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ स्टडी करना है। अपीयरिंग वेल बिफोर टाइम 15-20 मिनट पहले, बिकॉज ऑफ द रीजंस यू नो ऑलरेडी। फोकस ऑन द जॉब प्रोफाइल एंड द जॉब रिक्वायरमेंट एंड हाउ यू फिट इन टू द सेम, बिकॉज वही तो कॉन्सर्न है एम्प्लॉयर का। वो थोड़ी हमारा कितना प्रॉब्लम्स है लाइफ में वो सोचने के लिए आया है। एम्प्लॉयर इज कॉन्सर्न अबाउट हिज ओनली हिज प्रॉब्लम, और उसमें आप कैसे फिट कर सकते हैं, दैट इज द ओनली थिंग यू हैव टू फिट। एंड आज भी कुछ हुआ, कल भी कुछ हुआ था, और सब्जेक्ट जो भी हो इसका इन द क्वेश्चन विल कीप ऑन कमिंग। ऑकवर्ड सिचुएशंस ड्यूरिंग इंटरव्यूज, डूज एंड डोंट्स ड्यूरिंग ग्रुप डिस्कशन, वहां पर कुछ कुछ लोगों ने देखा है। छोड़ दो, आई थिंक वी आर एट द एंड। सो फ्रॉम माई साइड इट इज नाउ ओवर। वट एवर आई प्लान लिटिल बिट आई ट्राई टू टेल यू ड्यूरिंग माई कैरियर प्रोग्रेस। समटाइम्स आई वॉज इंटरव्यूअर, समटाइम्स आई वॉज द अदर साइड गिवन इंटरव्यू। ऐसा नहीं है कि मैं भी इंटरव्यू नहीं दिया, मैं भी बहुत दिया हूँ एज ए कैंडिडेट। समटाइम्स आई गॉट जॉब, समटाइम्स आई वॉज नॉट सिलेक्टेड, समटाइम्स आई एम टेकिंग इंटरव्यूज। सो बोथ साइड प्लस माइनस ऑल इज देयर। इन केस यू हैव सम क्वेरीज यू कैन टेल मी, यू हैव लिटिल टाइम। बाकी इंटरनेट पे बहुत कुछ मिलेगा, आज की तारीख में सब कुछ मिलता है। ओनली क्वेश्चन वेदर आई टेक द इनिशिएटिव टू सर्च एंड लर्न। बाकी मेरा नंबर आप लोगों के सबके पास ही है मोर ऑर लेस। आगे कभी कुछ जरूरत पड़े व्हाट्सएप कर सकते हो, फोन भी कर सकते हो, या नॉर्मल कनेक्शंस थ्रू फेसबुक, लिंक्डइन, वेबसाइट, सभी कुछ है। उत्तरण ETC नाम से है, अगर उसमें कनेक्ट हो गया वहां पे भी मैसेज देके रखोगे तो आंसर आ ही जाएगा। आई थिंक हूएवर हैज गिवन सम मैसेज टू मी, आई थिंक ऑल ऑफ यू गॉट द इमीडिएट आंसर्स। नॉर्मली आई कीप ऑन डूइंग दैट थिंग टू ऑल माय कनेक्शंस इन माय फेसबुक और वेबसाइट। यू विल फाइंड क्लोज टू 5,000 मेंबर्स इन मोस्ट ऑफ द केसेस, बट आई ऑलवेज आंसर टू ईच ऑफ देम। और रात 12 भी बज जाएगा तो भी मेरा आंसर आएगा। और आगे मेरा नंबर सबके पास है, कभी भी लगे कि मैं कुछ हेल्प कर सकता हूँ, कभी भी दादा समझ के कॉल कर सकते हो कोई प्रॉब्लम, या मेल पे डाल सकते हो, व्हाट्सएप दे सकते हो, रिप्लाई आ जाएगा। ठीक है, सो थैंक यू वेरी मच। एक ग्रुप फोटो भैया, गुड मेमोरीज।